رحم الله وبرع الفاتح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد صلى الله وسلم على أهل بيته المطيبين الأطهرين المعصومين المظلومين الذين أزهر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صلى الله عليه وسلم. شب قدر ہے، یعنی شب قدر جو بیان کی گئی ہے اس کی پہلی شب، اور اسی کے ساتھ ساتھ شب ضربت حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہے. اور امید ہے کہ انشاءاللہ یہ شب امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے میں اور نزول قرآن کے طفیل میں ہمارے لیے ایک عظیم شب قرار پائے. پہلی مجلس میں جو ایک اشارہ کیا تھا، آج اس کو پھر مختصر طور پر ہی دہرانا چاہتا ہوں کہ نزول قرآن کی شب، اور نہیں معلوم کہ آج کی شب ہے کہ 21 کی شب ہے کہ 23 کی شب ہے، کہ ان تین کے لیے ہمارے پاس روایتیں زیادہ ہیں. البتہ 19 سے زیادہ 21 کی شب کے لیے روایتیں ہیں، اور 21 کی شب سے زیادہ 23 کی شب کے لیے روایتیں ہیں شب قدر کے لیے. البتہ بعض روایات، بعض احادیث میں بعض دیگر شبوں کی طرف بھی اشارہ موجود ہے، جیسے 27 کی شب کے لیے، کہ جو اہل سنت کے نزدیک شب قدر وہی 27 کی شب ہے. ہمارے یہاں بھی بعض اس کے اشارے موجود ہیں، لیکن جو ہمارے یہاں زیادہ روایتیں ہیں، ان کا زیادہ اعتبار کیا گیا ہے، علماء نے اعتبار کیا ہے، وہ 23 رمضان کی شب کا سب سے زیادہ ہے. لیکن 21 کے لیے بھی کافی روایتیں ہیں، اور 19 کے لیے. حتیٰ بعض اصحاب نے جا کر امام سے سوال بھی کیا کہ کیوں آپ معین نہیں کر دیتے کہ کون سی شب شب قدر ہے. آئمہ کے زمانے میں یہ سوال لوگوں کے ذہن میں تھا، جیسے کہ ممکن ہے کہ آج آپ کے ذہن میں یہ سوال ہو کہ آخر یہ تین شبوں میں کیوں ہمیں درمیان میں رکھا گیا. ایک شب معین کی جا سکتی تھی، کیونکہ رسول اللہ کو تو معلوم ہے کہ کس شب میں قرآن نازل ہوا، رسول اللہ کے قلب پر قرآن نازل ہوا. پھر جو وارثان انبیاء ہیں، جو وارثان رسول اللہ ہیں، ان کو بھی معلوم ہے کہ قرآن کس شب میں نازل ہوا. تو کیوں رسول اللہ نے معین نہیں کر دیا ایک شب کو، یا کیوں آئمہ نے آ کر ایک شب کو معین نہیں کر دیا کہ اس شب میں قرآن نازل ہوا؟
उसका इमाम से जब पूछा गया तो इमाम ने मुअय्यन करने से मना कर दिया कि हाँ नहीं, इसी तरीके से बेहतर है, एक शब मुअय्यन करने की ज़रूरत नहीं है। शायद उसका राज ये रहा हो कि एक शब कदर आए, फिर दूसरी शब कदर आए, फिर तीसरी शब कदर आए, ताकि इंसान बेहतर तौर पर अपने आप को आमादा करता चला जाए। जैसा कि मैंने पहले दिन आपके सामने अर्ज़ किया था कि पहली ही रमज़ान को अल्लाह शब कदर रख देता, रख सकता था। पहली रमज़ान शब कदर है, पहली रमज़ान को इंसान के सारे मुकद्दरात हल हो गए, सारे मुकद्दरात इंसान के तय हो गए और इंसान जो है पाक व पाकीज़ा हो गया, आमाल अंजाम दे पहली शब कदर में। लेकिन कहा नहीं, पहली शब को शब कदर नहीं रखा गया, शायद इसलिए कि अभी पहली शब में इंसान इतना आमादा नहीं हो पाया है। ठीक है, माह रजब उसके लिए रखा गया, माह शाबान उसके लिए रखा गया, लेकिन ये दो महीने भी आमादगी के लिए काफ़ी नहीं थे। लिहाजा पहली शब को शब कदर करार नहीं दी गई, पहली शब रमज़ान को कुरान नाजिल नहीं हुआ। फिर वो भी जाकर एक शब कदर, दो शब कदर, तीन शब कदरें लाकर रखी गईं। फिर आइम्मा से सवाल भी किया गया, फिर भी आइम्मा ने उसे मुअय्यन नहीं किया कि शायद अगर इंसान में आमादगी ना हुई हो तो और आमादा होता जाए, और आमादा होता जाए। जब बाद शबों का मुअय्यन ना होना और मज़ीद आमादगी के लिए था। अब ये हम नहीं मालूम कि हम अपने आप को किस कदर आमादा कर पाते हैं। ये बात हमने पहले दिन अर्ज़ की कि ऐसा ना हो कि शब कदर आए हम खाली जो है क्या करते रहें, क़ज़ाए उमरी पढ़ते रह जाएँ। क़ज़ाए उमरी अब तक जिसकी जितनी थी वो पढ़ चुका है, ख़त्म कर चुका हो। क़ज़ाए उमरी को रोक कर शब कदर के लिए ना रखे। और क़ज़ाए नमाज का हुक्म ही यही है कि जैसे ही नमाज क़ज़ा हों, अगर खुदा न खास्ता क़ज़ा हो जा रही हों, तो फौरी हुक्म है कि फौरन उसकी अदा की जाए। बाद चीज़ों का हुक्म एक फौरन अंजाम देना है, ताखिर नहीं करनी। मसलन अगर इंसान मुस्तती हो गया तो कहा ठीक है, अभी हम मुस्तती हो गए हैं, पैसा हो गया, 10 साल बाद हज कर लेंगे। हज वाजिब हो गया लेकिन 10 साल बाद करेंगे, क्या फ़र्क पड़ता है। कहा नहीं, मुस्तती होने के बाद फौरन इंसान के ऊपर उसी साल हज वाजिब हो जाता है। उसी तरीके से बहुत सारे अहकाम और भी इंसान के लिए हैं, उन्हीं में कज़ा नमाजें भी हैं। कज़ा नमाजों का मसला है, अगर खुदा न खास्ता अगर किसी की नमाज कज़ा भी हो जाती है तो ये नहीं कहे कि आज हम सुबह में सो गए हैं, अब देर हो गई है और नहीं उठ पाए, तो अब जब जवाल होगा और जोहर की नमाज़ पढ़ेंगे तो जोहर के वक्त नमाज सुबह भी पढ़ लेंगे ना, ये दुरुस्त नहीं है। अगर खुदा न खास्ता कभी नमाज सुबह कज़ा हो भी गई तो फौरी तौर पर इंसान को उसे अदा करना है। जवाल का भी इंतज़ार नहीं करना है कि अब क्या अलग से वजू करने जाएं और लोग देखेंगे और नहीं मालूम घर वाले देखेंगे ये कौन सा टाइम नमाज़ पढ़ने का है, तो चलो अब जवाल के वक्त जो है पढ़ लेंगे, लोग समझेंगे शायद नाफिल है, जोर पढ़ रहे थे। हाँ, ऐसा नहीं है, कज़ा जो है फौरन अदा करनी है। हत्ता जवाल तक भी इंतज़ार नहीं करना है। फिर हम कौन लोग हैं कि जो इंतज़ार करते हैं, कब शब कदर तक का इंतज़ार करते हैं कि नमाज़ें कज़ा करते जाओ, कज़ा करते जाओ, कब पढ़ेंगे शब कदर में जाके। हाँ, 100 रकात नमाजें हैं शब कदर में, लेकिन 100 रकात मुस्तहब नमाजें, 100 रकात मुस्तहब नमाजें हैं। 2-2 रकात पढ़कर 100 रकात नमाज पढ़ना, और हत्ता ये भी है कि अफजल ये है, बेहतर ये है कि अगर पढ़ सके इंसान कि हर रकत में 10-10 मरतबा कुल अल्लाह सूरह तौहीद पढ़े। सूरह तौहीद बहुत ही अहम सूरह है, इसलिए नहीं सिर्फ पढ़ने के लिए, यानी इंसान को एक तौहीदी इंसान बनाने के लिए। जो शब कदर का सबसे बड़ा राज ये है कि अगर इंसान मुवाहिद बन जाए, अगर इंसान तौहीद जिसको मालूम हो जाए, अगर उसको अल्लाह के नाम पर लज्जत महसूस होने लगे, ऐसा इंसान ना हो कि इदा ज़ुकिर अल्लाह, कुछ लोगों के लिए कुरान क्या कहता है, कुछ लोगों के लिए कुरान कहता है इदा ज़ुकिर अल्लाह वहदह, जब अल्लाह की वहदानियत का जिक्र किया जाता है, जब तन्हा अल्लाह को याद किया जाता है, तो इश्माअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरह,
वो लोग जो मोमिन नहीं हैं उनका दिल तंग होने लगता है, दिल में खिंचाव पैदा होने लगता है, तकलीफ़ होने लगती है। इशमाज़ मुशमाइज़ होना यानी क्या, यानी दिल में तंगी के एहसास हो, अच्छा नहीं लगता, भला नहीं लगता, घुटन होने लगती। अल्लाह के नाम पर वो लोग के जो मोमिन नहीं हैं, सूरह ज़ुमर की ग़ालिबन ये आया करीमा है, अगर मेरे जहन में सही तरीके से महफूज हो, शुरू ही में है इब्तदाई आए, तो अगर आपके सामने किसी को कुरान हो तो देख के कन्फर्म कर लें। इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वहदह इश्माज़त क़ुलूबल्लज़ीना ला यूमिनूना बिल-आख़िरा, जब अल्लाह का जिक्र किया जाए, तन्हा अल्लाह का, वहदानियत के साथ अल्लाह का, जब तौहीद के साथ अल्लाह का नाम लिया जाए, तो वो लोग जिनके ईमान नहीं है, जिनके पास उनका दिल मशमईज़ होने लगता है, घुटन होने लगती है, तंगी के एहसास होने लगता है, नागवार गुजरने लगता है अल्लाह का जिक्र। और वो लोग जो मोमिन हैं, जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है, तो वजलत कुलूबहुम, ये कुरान में दो मरतबा ये लफ्ज आया, वो अल्लाह की अजमत के सामने उनके दिल में खशियत, खौफ, अजमत का एहसास पैदा होना शुरू हो जाता है। इन दोनों मतलब कुरान ने बयान किया एक साथ। शब कद्र जहाँ पर सबसे ज़्यादा जो इंसान को जिसका ख्याल रखना है, ये कि अल्लाह और बंदे के दरमियान में जो राबिता टूटा हुआ है, उस राबिते को जोड़ ले। सब कुछ कर ले इंसान, लेकिन अगर ये काम ना कर सके राबिता जोड़ने वाला, तो शबे कद्र का दर्क होना मुश्किल है। दर्क हो पाई कि नहीं हो पाई, कोई गारंटी नहीं है उसमें। यानी टूटे हुए राबिते को जोड़ लेना, परवरदिगार की बारगाह में जिस तरीके से नमाज़ों के ज़रिए से, दुआओं के ज़रिए से, सजदों के ज़रिए से, तोलानी सजदों के ज़रिए से, इसके पहले अर्ज़ किया कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आप भूल गए हों तो आज शब कद्र में उससे इस्तेफादा करें, कि है ये पीठ इंसान की औजार और गुनाहों से, औजार यानी विज़्र, विज़्र यानी बोझ, बोझ से इंसान की पीठ सकील हो गई है, भारी हो गई है, वजनी हो गई है। इस पीठ के गुनाहों के बोझ के उतारने का एक तरीका ये है कि तोलानी सजदे किए जाए, लंबे सजदे, मुख्तसर सजदे नहीं, लंबे सजदे। लंबे सजदों में परवरदगार से इंसान जाकर गुफ्तगू करे, जाकर कलाम करे, जाकर बातें करे, जाकर गुफ्तगू का एहसास करे, लम्स करे कि इंसान अल्लाह से गुफ्तगू कर रहा है। ये असल राज है शबे कद्र का, असली राज ये है। बाकी सारी चीज़ें मांगना, मुकद्दरात तय करना, वो सारी चीज़ें कि अलबत्ता इसी के ज़ैल में ये सारी चीज़ें तय भी होती हैं। जिस इंसान ने अल्लाह से राबिता ही बरकरार नहीं कर सका, जो इंसान, वो कौन से अपने मुकद्दरात तय कराना चाहता है, वो क्या तय कराएगा अपने बारे में, जो सारी चीज़ें तय करना है अल्लाह को, मुकद्दरात अल्लाह के हाथ में है, तय करने वाली ज़ात भी अल्लाह की ज़ात है। वो जिसने अल्लाह से अपना राबिता ही बरकरार नहीं किया, दुआएं पढ़ता रहा लेकिन राबिता नहीं हुआ, नमाजें पढ़ता रहा लेकिन राबिता, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर नमाज राबिता पैदा करा दे, ज़रूरी नहीं है कि हर दुआ इंसान का अल्लाह से राबिता पैदा करा दे। वो इंसान खुद ही महसूस कर लेता है कि किस लम्हे उसका और उसके परवरदिगार के दरमियान में राबिता हो गया, जब वो गुफ्तगू कर रहा होता है। ज़रूरी भी उसके लिए नहीं हतमन अरबी की दुआएं ही पढ़ी जाए, कि बेहतरीन दुआएं वही हैं जो आइम्मा ने हमें बताई हैं, जो मासूमीन ने हमें बताई हैं। दर हकीकत ये दुआएं इसलिए इतनी ज़्यादा अहम है कि इन दुआओं से हमें दुआ करने का सलीका मिल जाता है। ये कैसे दुआ करें, कभी सिर्फ दुआओं का तर्जुमा इस नीयत से पढ़ें कि देखें अगर हमको तन्हा दुआ करनी होती तो हम क्या दुआ करते, लेकिन आइम्मा जो दुआ कर रहे हैं तो आइम्मा क्या दुआ कर रहे हैं। जब ये फ़र्क करके पढ़ेंगे, इस कंपेयर करके पढ़ेंगे, तो उस वक्त इंसान को ये महसूस होगा, ये मालूम होना शुरू हो जाएगा कि हमें किस तरह दुआ करनी चाहिए। सर आइम्मा अलैहिस्सलाम की जो दुआएं हैं उसका एक बड़ा राज ये है
कि वो हमें ये बताएं कि एक इंसान को, एक बंदे को परवरदिगार से किस तरह गुफ्तगू करनी, गुफ्तगू करने का तरीका क्या है, मांगना है तो क्या मांगना है, किस चीज़ को तलब करना है। मसलन हम माह रमज़ान में रोज़ाना ज़बान से ये पढ़ें, अल्लाहुम्मा ग़न कुल्ला फ़कीर, अल्लाहुम्मा से कुल्ला औरियान, पढ़ते हैं ना ये दुआ, अल्लाहुम्मा शबे कुल्ला जाए, ऐ मेरे अल्लाह हर भूखे का पेट भर दे, हर फ़कीर को बेनियाज कर दे, हर औरियान को लिबास दे दे, हर मोहताज की मुश्किल पूरी कर दे, हर मुसलमान की मुश्किल, अल्लाहुम्मा सलह कुल्ला फासिदिन मिन अमूरिल मुस्लिमीन, ऐ मेरे अल्लाह तमाम मुसलमानों के दरमियान में जो भी मुश्किलात हैं और जो भी खराबियां हैं उन सब की इस्लाह कर दे। हम जबान से ये कह रहे हो लेकिन जब अल्लाह से मांगने के लिए इस वक्त अल्लाह मुझे दे दे, मुझे दे दे, मुझे दे दे, यानी क्या, यानी आइम्मा से दुआ करने का अदब नहीं सीख पाए। महीने भर ये दुआ पढ़ी लेकिन सिर्फ पढ़ रहे थे, सिर्फ जबान से कलिमात अदा कर रहे थे, अदब नहीं सीख पाए। क्योंकि अगर अदब सीख रहे होते और जब अल्लाह की बारगाह में आते तो जिस तरीके से रोज़ाना ये पढ़ रहे हैं दुआ की शक्ल में, उसी तरीके से दुआ हम कर भी रहे होते। दुआ पढ़ना और दुआ करना ये अलग अलग है। मुमकिन इंसान सारी रात दुआ पढ़ता रहे लेकिन एक भी दुआ कर ना सके, क्योंकि दुआ करने के लिए ज़रूरी है कि परवरदगार को सामने देख रहा हो कि परवरदगार मैं तुझसे ये मांग रहा हूँ। कभी आपने किसी को देखा है कि ऐसे ही अपने घर में बैठ के और किसी, मसलन किससे इंसान मांग, मसलन अपने बाप से मांगना हो किसी को, बाप से मांगने का हक इंसान को दिया गया है, घर में सामने बाप मौजूद नहीं है, वो अपने कमरे में बैठ के अब कह रहा कि है मेरे बाबा मुझे ये ज़रूरत है मुझे दे दो। हुआ ऐसा, बच्चे लोगों ने कभी ऐसा किया है, मसलन पैसे की ज़रूरत है, जेब खाली हो गई है, वो अपने कमरे में बैठकर, बाप मौजूद भी नहीं है, माँ भी मौजूद नहीं है, वो कह रहा है मेरी माँ मुझे ये चाहिए, मेरे बाप मुझे ये चाहिए। कभी किया है किसी ने? नहीं किया है ना, कभी ये नहीं करता कोई। जब भी मांगना होता है तो क्या करता है, पहले बाप के सामने जाता है, अच्छी मिस्कीन सी सूरत बनाता है कि मेरा जेब खाली हो गया, मेरे पास कुछ नहीं रह गया, देखी कि बाप को रहम आ जाएगी, बेचारा देखो अभी इसके चेहरे की हालत कितनी है, मांगने से पहले उसे दे दें, माँ उसकी सूरत को देख के उसे दे दे, उसके सामने जाए, उसको देख कर महसूस हो कि ये मिस्कीन है, ये ज़रूरतमंद है, ये मुस्तर है, ये मजबूर है। हम रोज़ाना हर नमाज के बाद कहते अम्मा युजीबुल मुस्तर इज़ा दाउ, कह रहे होते हैं, ये कह रहे होते हैं। मुस्तर कब है? अगर इंसान मुज़्तर होकर एक दुआ मांगे उसकी दुआ कबूल है, लेकिन पहले मुज़्तर होने का एहसास तो करे इंसान। मुज़्तर यानी क्या, वाकई सारे रास्ते बंद हो गए, कोई भी रास्ता नहीं है, ना किसी के पास हमें जाना है, ना किसी से मांगना है, ना किसी के सामने हाथ फैलाना है। ऐ मेरे परवरदगार मैं मुज़्तर हूँ, तू कादिर है, मैं तेरे सामने हाजिर हो गया। तो कभी हत्ता कोई छोटा सा बच्चा भी ये नहीं करता कि तन्हाई ने जाकर अपने बाप सामने मौजूद ना हो, माँ सामने मौजूद ना हो और मांग रहा हो, अकेले में मांग रहा हो ना, मांगने के लिए माँ के सामने जाता है, बाप के सामने जाता है, अपने आप को बदलता है, अपनी शक्ल को बदलता है, अपनी ज़रूरत को बयान करता है। हम अल्लाह से कैसे मांगते हैं, हम आके सारी रात अल्लाह से मांगते हैं लेकिन अल्लाह को सामने नहीं रखते, बगैर अल्लाह को देखे हुए मांग रहे हैं। बाप को देखे बगैर बेटा नहीं मांगता, माँ को सामने देखे बगैर बेटा नहीं मांगता। छोटा सा बच्चा भी इतना शऊर रखता है कि सामने बाप हो तब मांगे उससे, लेकिन हम 40 साल के हो गए लेकिन हम भी इतना नहीं समझ पाए कि पहले अल्लाह को सामने देखें फिर मांगें। देखें तो अल्लाह को, अल्बत्ता अल्लाह को देखने के लिए आँखों से देखने की ज़रूरत नहीं। जब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया कि क्या आपने परवरदगार को देखा, क्या वाह हो तुझ पर, क्या ऐसे खुदा की मैं इबादत करूँ जिसको देखा ही नहीं है, या अमीरुल मोमिनीन कह सकते हैं, हम नहीं कह सकते क्योंकि हमने पूरी ज़िंदगी ऐसे खुदा की इबादत की है जिसको अभी तक नहीं देखा, देखना सीखा ही नहीं। ये बात हम बार बार अर्ज करते हैं, हत्ता जब नियत कर रहे होते तब भी खुदा को नहीं देख रहे होते, कहते हैं कुर्बतन अल्लाह, अल्लाह
कह रहे होते हैं, जबकि ये कहने की चीज़ नहीं है, देखने की चीज़ है कि अल्लाह के करीब होने हम जा रहे हैं, अल्लाह से नज़दीक होने जा रहे हैं। तो अमीरुल मोमिनीन फरमाने की वाह तुझ पर, क्या ऐसे खुदा की मैं इबादत कर सकता हूँ जिसको देखा ही नहीं है, बगैर देखे भला खुदा की कैसे इबादत होगी, मुमकिन ही नहीं है, अमीरुल मोमिनीन के लिए मुमकिन नहीं है, रसूलुल्लाह के लिए मुमकिन ही नहीं है कि खुदा को देखे बगैर उसकी इबादत करें। हम शबे कदर भी आके चली जाती है लेकिन अल्लाह को नहीं देख पाते, सब कुछ देखते हैं, तबर्रुक देखते हैं, नजर देखते हैं, अफ्तारी देखते हैं, सहरी देखते हैं, रिस्क देखते हैं, और क्या क्या देखते हैं, सब अपना हाल, अपनी हालत सब जानते हैं, क्या क्या देखते हैं, सब कुछ हम आकर शबे कदर में देख लेते हैं, लेकिन जिससे ये सब कुछ चाहिए है उसी को नहीं देख पाते, परवरदिगार को नहीं देख। जैसे शबे कदर में आंसू आए, गिरिया आए, अब हमारे आंसू नहीं आते तो मजबूर होते हैं बेचारे, हम लोग मौलवी लोग जाकिर लोग मजबूर होते हैं कि आकर थोड़ा सा मसाए पड़े ताकि रोए, तो ये कुछ गिरिया करने के लिए मजबूर होते हैं मसाए पड़ने के लिए। अल्बत्ता खूब आज की शब भी मसाइब की शब है, वाकई मसाइब की शब है, सारी रात जो है गिरिए की शब है, लेकिन अल्लाह की बारगाह में आने के लिए, अल्लाह की बारगाह में हाजिर होने के लिए इंसान जैसे ही ऐसे अजीम परवरदिगार की बारगाह में इतनी खताओं के साथ अपने आप को देखता है, बेअख्तियार खुद ब खुद उसके आंसू गिरना शुरू हो जाते हैं, बेअख्तियार खुद ब खुद को रोना शुरू हो जाता है। वो इतना करीम मौला, हम इतने खतावार बंदे, ये देखे इंसान और जर्रा बराबर भी एहसास ना हो, अल्लाह के करम को देखे और अपनी खताओं को देखे और उसको शर्मिंदगी भी ना हो, आंसू भी ना आए, कुछ भी ना, यानी क्या, यानी कि देख नहीं पा रहा है दर हकीकत, ना उसके कर्म को देख रहा है, ना उसके उसको देख रहा है, ना उसकी रहमत को देख रहा है, ना उसके फजल को देख रहा है, ना उसकी सत्तारियत को देख रहा है। इतनी सारी सिफात हम पढ़ेंगे आज जश्न कबीर में इंशाअल्लाह, अल्लाह ने अगर तौफीक दी दुआ जश्न कबीर में, अल्लाह की इतनी सारी सिफात को आज हम पढ़ेंगे, जो जश्न कबीर के पढ़ने का एक मौका, पढ़ सकते हैं हमेशा, कभी भी पढ़ सकता है इंसान, लेकिन एक अच्छा मौका कुछ शबे कदर दुआ जश्न कबीर, जहाँ पे अल्लाह को 1000 नाम और 1000 सिफतों से पुकारा जा रहा है। वो किस लिए पुकारा जा रहा है, वो इसलिए पुकारे ताकि उन सिफात को देखे इंसान परवरदिगार, और जब उन सिफात को देखता है इंसान तो वो सिफात आना शुरू हो जाती है इंसान में, देखता नहीं तो आती भी नहीं है, यहीं से खुद साजी का अमल शुरू है। खुद साजी कैसे होती है, खुद साजी जो हमारा मौजू है ना, खुद साजी यानी क्या, मैंने अर्ज किया कि इंसान की जितनी भी खुदसाजी है, जितनी भी फजीलतें हैं खुदसाजी, ये तो नहीं कि बॉडी बिल्डर बन गया इंसान खुदसाज, एक बॉडी बिल्डर की निगाह में जाके पूछे कि खुदसाजी यानी क्या, वो कहे कि हाँ जितना ज़्यादा मसल जो है, क्या कहते हैं इसको, मजबूत होते चले जाए उतनी ज़्यादा इंसान उसने खुदसाजी कर ली, ये जिस्मानी खुदसाजी है। लेकिन वो जो गुफ्तगू हमारी चल रही, जिसके लिए माह रमज़ान आके रखा गया, जिसके लिए माह रमज़ान में अल्लाह ने कहा हम तुम्हारे मेज़बान हैं, हम तुम्हें देना चाहते हैं, क्या देना चाहता है अल्लाह, अल्लाह मेज़बान बन के क्या देना चाहता है, हम अल्लाह की बारगाह में 19 दिन से मेहमान बने हुए हैं, क्या लिया, अफ्तार ले लिया, ये अगर तुमने ले लिया तो क्या, ये तो अल्लाह ने सबको दे रखा है, काफिरों को, मुशरिकों को, मुनाफिकों को, सबको दे रखा है। कौन सी खाने की चीज़ें जो अल्लाह ने कहा मोमिनों के लिए है लेकिन काफिरों के लिए नहीं है, कोई ऐसी चीज़ अल्लाह ने कोई ख़ास हुक्म ऐसा भेजा है कि ये हम फला रिस्क भेज रहे हैं, ये रिस्क फकत हमारे मोमिनों के लिए है माह रमज़ान के लिए, ये काफिरों को नहीं मिलेगा, ये मुशरिकों को नहीं मिलेगा, ये मुनाफिकों को नहीं मिलेगा, है कोई ऐसा रिस्क किसी की निगाह में, नहीं है ना, नहीं। एक दस्तरखान अल्लाह ने बिछाया है जिस पे सब आकर बैठ सकते हैं, काफिर भी आ जाए, मुनाफिक भी आ जाए, मुशरिक भी आ जाए, फिरौन भी आकर बैठ जाए तो अल्लाह नहीं उठाता, नहीं उठाता। उस दस्तरखान पे अबू जहल भी आकर बैठ जाए तो अल्लाह कहता बैठो खाओ, जितना खाना उतना खाओ, अल्लाह नहीं उठाता। उठाया अल्लाह ने किसी को अभी तक? एक दस्तरखान
कि जो हम आकर माह रमजान में उसी को ढूंढ रहे होते हैं, वो तो वही दस्तरखान है जिस पर से अल्लाह अबू जहल को भी नहीं उठाता, फिरौन को भी अल्लाह ने उस दस्तरखान से नहीं उठाया, नमरूद को नहीं उठाया, वो जो अंबिया का कत्ल करते रहे उनको भी अल्लाह ने उस दस्तरखान से नहीं उठाया। ठीक है, ये मेरा रहमत का दस्तरखान बिछा हुआ तुम सब का, ये दस्तरखान हमने बिछाया है किसके जरिए से, समंदर के जरिए से, जमीन के जरिए से, बादलों के जरिए से, हवाओं के जरिए से, बारिश के जरिए से, इतना बड़ा दस्तरखान तुम्हारे वजूद में आने से पहले हमने बिछा रखा है और इस दस्तरखान से मैं किसी को भी नहीं उठाता, जो भी आए आकर रह जाए। शर्त फकत एक है कि कौन से कितनी मेहनत करने वाला है, जो जितनी मेहनत कर ले उतना ज़्यादा लेके जाए, मैं कोई मना करने वाला नहीं हूं, बल्कि अगर काफिर है तो मैं उसको और ज्यादा दे देता हूं। कुरान की आयत है कि अगर वो जो अल्लाह ने याद दिलाया अगर वो उसको भूल गए तो अल्लाह कहता है लो और ले लो, लेकिन अफ़ाख़ज़नाहु बग़तन, लेकिन एक मरतबा आकर फिर पकड़ते हैं, अल्लाह की पकड़ बहुत ही मजबूत, अल्लाह को कोई जल्दी भी नहीं है। काफिरों के लिए और इनकार करने वालों के लिए और भूल जाने वालों के लिए अल्लाह ने कहा हम और देते हैं और नेमतें देते हैं, कोई हमें मुश्किल नहीं। ये दस्तरखान बिछा है, ले जाओ जितना ले जाओ। अब वही दस्तरखान जो अल्लाह ने फिरौन और नमरूद और अबू जहल और अबू लहब सब के लिए बिछा रखा है, अगर माह रमजान में भी आकर हम उसी दस्तरखान की नेमतें ढूंढते रहे तो कौन सा बड़ा हुनर किया, हुनर रही है, मुझे तो नहीं लगता ये कोई हुनर है। फिर अल्लाह के दस्तरखान क्या है, दस्तरखान तो है क्योंकि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि शहरुन फीहे दुईत, शहरुन दुईतुन फीहे इला ज़ियाफतिल्लाह, ये वो महीना है जिसमें तुम्हें अल्लाह की मेहमानी की तरफ बुलाया जाता है, मेहमानी में दस्तरखान भी बिछता है। कौन सा दस्तरखान बिछता है, ये तय है कि माह रमजान में ये दस्तरखान अल्लाह हमें नहीं देना चाह रहा है जो काफिर और मोमिन और मुशरिक सबको दे रखा है उसे। फिर कौन सा दस्तरखान अल्लाह ने दिया, अगर ये कुरान की आयत जो हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं अगर हम उसकी अच्छी तरीके से समझे तो खुद ब खुद हमारे लिए हल था, लेकिन रवायत ने भी आके सहारा दिया, अल कुरान मादिबतुर रहमान, कुरान अल्लाह का दस्तरखान है। शबे कद्र यार, कुरान क्या है, कुरान असल में अल्लाह का दस्तरखान है। इस दस्तरखान पर से लेना क्या है इंसान को, ये भी सवाल है ना कि कुरान के दस्तरखान में से हमें उठाना क्या, क्या जाके लेके आना है, हमें सबसे पहले क्या नजर आएगा कि कुरान के दस्तरखान में चलो शिफा मांग लेते हैं, बीमार हैं, मरीज हैं। ज़्यादा बाज़ जगहों में देखा है वो दुआ जोशन कबीर पढ़ रहे होते हैं, क्या कर रहे होते हैं, पानी फूंक रहे होते हैं, गठियाँ बांध रहे होते हैं, नहीं मालूम। फिर बाज़ जगहों पर लिखा भी होता है कि ये घुटनों की दुआ है और ये आँख की दुआ है और ये कान की दुआ है और ये इसकी दुआ है, उसकी दुआ है। अल्लाह अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह दे भी देता है, हम ये नहीं कह रहे कि अल्लाह नहीं देता, लेकिन ये कुरान के दस्तरखान की असली नेमत नहीं है। وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ, हमने कुरान को नाजिल किया क्या जो शफा है और रहमत है मोमिन के लिए, लेकिन शफा कौन सी शफा, इस दस्तरखान से कौन सी शफा लेनी है, ये कुरान ने खुद ही आकर सहारा दिया। दूसरी आयत में फरमाया शफाउन लिमा फिस्सुदूर, ये तुम्हारे घुटने के इलाज के लिए नहीं कुरान आया है, घुटने के इलाज के लिए डॉक्टर मौजूद है, दवाएं मौजूद हैं, जड़ू बहुत सारी दवाएं हमने खुद ही अल्लाह ही ने पैदा की है, किसी और ने नहीं पैदा की। आँख के इलाज के लिए अल्लाह ने और बहुत सारी दवाएं पैदा की। कुरान ने क्या शफाउन लिमा फिस्सुदूर, ये जो कुरान नाजिल हुआ है ये दिल के मर्ज के इलाज के लिए है, जो इंसान का दिल मरीज हो जाता है, अगर दिल तौहीद से खाली हो गया तो इसे इलाज की जरूरत, ये सबसे बड़ा मर्ज है। यानी अल्लाह का नाम लिया जाए इश्माज़त क़ुलूबुल्लज़ीन लायूम, इश्क़ुलूबुल्लज़ीन लायूम, यानी अगर इंसान के दिल में तंगी महसूस होने लगे, इंसान के दिल में घुटन का एहसास होने लगे अल्लाह का नाम लेने की, यानी मरीज है ये दिल, यानी छोटा सा भी मरीज नहीं है, बहुत ज्यादा मरीज हो गया ये दिल,
اس مریض دل کی شفا کہاں سے لے جائے؟ آخر قرآن سے توحید لے جائے، قرآن کے دسترخوان سے کیا اٹھانا ہے؟ قرآن کے دسترخوان سے توحید، قرآن کے دسترخوان سے ایمان، قرآن کے دسترخوان سے تقویٰ، قرآن کے دسترخوان سے صبر، قرآن کے دسترخوان سے حلم، قرآن کے دسترخوان سے تمام عیوب کے لوگوں کو چھپانا، وہ ساری فضیلتیں قرآن کے دسترخوان سے اٹھانی ہیں جو آج آپ دعائے جوشن کبیر میں پڑھیں گے اللہ کے لیے. کتنی ہیں فضیلتیں؟ 1000 ناموں سے اللہ کو یاد کر. وہ سب کیا ہیں؟ وہ سب فضیلتیں ہیں، کیونکہ ہر فضیلت کا سرچشمہ اللہ کی ذات ہے. کائنات میں جہاں بھی فضیلتیں نظر آ رہی ہیں اور جس فضیلت کو دیکھ کر، جو کہ فضیلت ہی ایسی چیز ہے اور فضائل ہی ایسے ہیں جس سے انسان جذب ہو جاتا ہے، کشش ہے فضائل میں، فضائل سے بڑھ کر کسی چیز میں کشش ہے ہی نہیں، یہ یقینی ہے. فضائل سے بڑھ کر کسی چیز میں، بہت ساری چیزوں میں ہے، اللہ کی نعمتوں میں کشش ہے، کھانے میں، پینے میں، اس میں، اس میں، بہت ساری چیزوں میں، لیکن فضائل سے بڑھ کر کسی میں کشش نہیں ہے. بہت ساری چیزیں جس سے ہم کھنچ کے چلا جاتا ہے، اچھے کھانے کی طرف کھنچ کے جاتا ہے، لیکن جب کھانا کھا لے ساری کشش ختم ہو جاتی ہے. جب تک بھوکا ہے تب تک کشش باقی ہے، لیکن بھوک ختم ہوئی اب وہ جنت کا بھی کھانا لا کے کھلاؤ، لو بھائی تھوڑا کھا لو، کہ نہیں اب مجھے نہیں کھاؤں گا، سارا اٹریکشن جو ہے کشش اس کی ختم ہو گئی. بہت بڑی گھر کا، بہت مکان کی آرزو تھی، جو اس مکان میں لا کر رکھ دیا کہ وہ بھی سب ختم ہو گئی کشش، ٹھیک ہے مل گیا، اچھا ہے. اچھی گاڑی ہے کہ جوان دیکھتا ہے بہت اچھی سی گاڑی، شوق پیدا ہوتا ہے، ایک بہت اچھے نئے ماڈل کا موبائل دیکھتا ہے، کشش پیدا ہوتی ہے، اللہ کے اس کے ہاتھ میں موبائل دے دیا، 4 دن بعد ساری کشش ختم ہو گئی. ان چیزوں میں کشش ہے، لیکن یہ ساری چیزوں کی کشش بہت جلدی ختم ہو جانے والی ہے. لیکن صرف ایک کشش ہے جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے، وہ فضائل کی کشش ہے، وہ فضیلتوں کی لذت ہے. ہر لذت ختم ہو جانے والی ہے، جو جہاں کشش ہوتی ہے وہاں پہ کوئی لذت ہوتی ہے. ہر لذت ٹیمپریری ہے، ہر لذت ختم ہو جانے والی ہے، ہر لذت کا وقت معین ہے. کوئی 2 منٹ کے لیے ہوتی ہے، کوئی 2 گھنٹے کے لیے ہوتی ہے، کوئی 2-4 سال کے لیے ہو سکتی ہے، کوئی 10-20 سال کے لیے لذت ہو سکتی ہے، جیسا انسان جیسی لذتیں. لیکن کوئی بھی لذت ایسی نہیں ہے جو ہمیشہ باقی رہنے والی ہے. جوانی، بڑی جوانی میں لذت ہے، لیکن جوانی کی لذت بھی ختم ہو جائے. شادی، شادی میں بڑی لذت ہے، لیکن یہ شادی کی لذت بھی دھیرے دھیرے ختم ہو جائے. کسی چیز کی لذت باقی رہنے والی نہیں ہے، لیکن فضیلتوں کی لذت بڑھتی ہے. جتنا زیادہ انسان کی فضیلتیں بڑھتی چلی جائیں گی، اتنی زیادہ فضائل کی لذت بھی بڑھتی چلی جائے گی. آپ کیا جانے کہ امیر المومنین کی فضائل کی لذت کیا ہے؟ جا کے مالک اشتر کے دل سے پوچھیں کہ فضائل علی بن ابی طالب کیا. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے در کیا ہے کہ فضائل کیا ہوتے ہیں. فضائل کیا ہوتے ہیں؟ جتنا فضائل بڑھتے جاتے ہیں اتنی لذت بھی بڑھتی جاتی ہے. تو شب قدر کیا ہے؟ قرآن کے دسترخوان سے لینا کیا ہے؟ قرآن کے دسترخوان سے فضائل لینے. عزیز فضیلتیں، یہی ساری فضیلتیں. کیوں؟ اس لیے کہ جو جس کے پاس ہوتا ہے وہی دیتا ہے. آپ جب کسی مہمان کو بلاتے ہیں تو کیا پیش کرتے ہیں؟ کوشش کرتے ہیں اپنی بہتر سے بہتر جو ہمارے گھر میں موجود ہے وہ دے. وہ اللہ مہمان بلا کے کیا دے گا؟ اب اگر ہم جیسے کوئی بخیل انسان ہو تو کہتا اچھی چیزیں بچا کے رکھو، معمولی چیزیں کھلا کے مہمان کو بھیج دو. ہوتے ہیں ایسے بخیل بھی، خدا نہ کرے گی ہم میں کوئی ہو، لیکن مہمان کے روایت میں ہے. ضروری نہیں کہ مہمان کے انسان مشکل میں پڑ جائے، تکلیف میں پڑ جائے، جا کے کچھ بیچ کے آئے. نہیں، گھر میں جو کچھ ہے اس کو سلیقے سے، اچھے طریقے سے، جو بہتر طریقے سے، جو بہتر ہے وہ دے. اب اس میں سے بچا کے نہیں رکھے گا، نہیں، یہ خود بچا کے رکھو، باقی جو مہمان کو جو نہیں. جس کے اندر جود، جود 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 ایک فضیلت ہے، سخاوت ایک فضیلت ہے. اگر سخاوت کی فضیلت کسی انسان میں پائی جاتی ہے تو سخاوت کا ایک طریقہ یہ ہے کہ بہتر چیزوں کو لوگوں کی خدمت میں پیش کرے، معمولی چیزوں کو پیش نہ کرے. شادی کی شب ہے، جناب زہرہ پرانا لباس دینے جا رہی تھی، رک گئی، کہا نہیں
जबकि एक लड़की, एक खातून के लिए शादी की पहली शब में सबसे ज्यादा कीमती अगर कोई चीज हो सकती है तो वो लिबास है, या नहीं? सबसे ज्यादा कीमती चीज क्या है, सबसे ज्यादा अहम चीज एक खातून के लिए शादी के शब में क्या हो सकती है, वो है लिबास। जनाब जहरा ने अपना पुराना लिबास देते देते रुक गए, क्यों? इसलिए कि कुरान की दस्तरखान पर से एक आयत समझ में याद आ गई। कुरान का दस्तरखान, उस दस्तरखान में बीवी ने एक चीज उठा ली, क्या उठाया? कुरान की आयत पढ़ी, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून। नेकी उस वक्त होती है कि जिसको तुम पसंद करते हो वो अल्लाह की राह में दे दो। ये दस्तरखान है, ये दस्तरखान अल इलाही दस्तरखान का हदिया है। जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फौरन इलाही दस्तरखान से हदिया उठाया, क्या किया? अपनी महबूब चीज को उठाकर दे। तो बखील लोग अच्छी चीजें बचाकर मामूली चीजें देते हैं, सखी लोग खुद मामूली चीजों पे इत्तफा करते हैं, खुद 3 दिरहम के लिबास पहनते हैं और अपने नौकर को, गुलाम को 5 दिरहम के लिबास पहना देते हैं। ये सखावत की अलामत है। तो अल्लाह सबसे बड़ा सखी है, क्योंकि जितनी भी फजीलतें जिसके पास भी आई हैं वो सब अल्लाह की तरफ से आई। रसूलुल्लाह के पास जितने भी फजाइल हैं वो सब अल्लाह की तरफ से आए। अमीरुल मोमिनीन के पास जितने भी फजाइल हैं वो सब अल्लाह, हम कहते हैं ना मजहरे सिफात खुदा, यानी क्या सिफात, यानी वही फजाइल, अल्लाह के सिफात और कमालात और फजाइल के मजहर। तो ये कमालात कहाँ से आ रहे हैं? इसका असल रिसोर्स और असल सरचश्मा तमाम कमालात का अल्लाह की ज़ात। अब अल्लाह की ज़ात सखी है, अल्लाह की ज़ात सखी होकर क्या देगी? सखी ज़ात तो मामूली चीज़ें नहीं देगी, क्योंकि हम में अगर इंसान भी सखी होता तो मामूली चीज़ें नहीं देता, बेहतर से बेहतर देता है। अल्लाह के पास बेहतर से बेहतर क्या चीज़ मौजूद है? सवाल है, अल्लाह अगर किसी को बेहतर से बेहतर देना चाहे तो क्या देगा? यही खाना पीना, बिरयानी, हलीम, प्रॉपर्टी, दौलत, ये देगा। ये तो अल्लाह ने काफिरों को भी दे रखा है, ये बेहतर नहीं है। ये तो मुश्रिकों को दे रखा है, ये तो मुनाफिकों को दे रखा है। जब बेहतर से बेहतर परवरदिगार किसी को देना चाहेगा तो अपने कमालात देना शुरू कर देगा। अपने कमालात, रसूलुल्लाह को अल्लाह ने सबसे बेहतर क्या दिया? नबुव्वत? ना, नबुव्वत तो जिम्मेदारी थी, नबुव्वत फजीलत नहीं है। बहुत तवज्जो करें, नबुव्वत जिम्मेदारी है, रिसालत थी ना, रिसालत जिम्मेदारी है, रिसालत फजीलत नहीं है। इमामत दी रसूलुल्लाह को ना, इमामत दी, लेकिन इमामत जिम्मेदारी है, इमामत फजीलत नहीं है। अमीरुल मोमिनीन को इमामत दी, विलायत दी, ये सबसे बेहतर चीज अल्लाह ने दी। हाँ दी अल्लाह ने, लेकिन ये फजीलत नहीं है, ये जिम्मेदारी है। इमामत जिम्मेदारी है, विलायत जिम्मेदारी है, ओहदे जिम्मेदारी है। सर उसको कहा ही जाता है अहदी, मेरा अहदा है, ये ओहदा यानी जिम्मेदारी। हाँ ये जरूरी है कि जिम्मेदारियां उन्हीं को दी जाती हैं जिनमें फजीलतें पाई जाती हैं। हर एक को जिम्मेदारी नहीं दी जाती, जिम्मेदारियों का कानून है, जिम्मेदारियों के ये कानून हर जगह के लिए, हमेशा के लिए। जिस इंसान में फजीलत ना पाई जाती है उसको हक नहीं है कि जिम्मेदारी आकर ले। अगर कोई आकर ये जिम्मेदारी ले ले रहा है तो ये खयानत कर रहा है। अगर किसी में फजाइल ना पाए जाते हों और आकर वो जिम्मेदारी उठा ले, यानी खयानत कर रहा है। अगर एक कंपनी में जो ज़रूरतें हैं, जितना इल्म चाहिए है, वो इल्म ना पाया जाता हो और कंपनी की आकर बड़ी जिम्मेदारी ले, कंपनी के हक में खयानत है। तो जो फरमाई आपने, और मिसाल इस मिंबर पर आने के लिए जितनी जिम्मेदारियां हैं, अगर वो फजीलतें ना पाई जाती हों और हम जैसे नाकिस लोग आकर ये जिम्मेदारी को उठा ले, तो ये खयानत है। तो जो भाई आपने जिम्मेदारी है, कल अमानत के ऊपर आपके सामने गुफ्तगू, अमानत यानी क्या? अमानत उठाना बहुत अच्छी चीज है, अमानत के लिए कोशिश करना बहुत अच्छी चीज है,
ایک انسان وہ بھی خائن ہے، خیانتکار ہے، جس کے اندر امانت اٹھانے کی صلاحیت ہے لیکن نہ آئے. خیانت کی کئی قسمیں ہیں. پہلی خیانت یہ ہے کہ انسان میں امانت اٹھانے کی صلاحیت تھی لیکن آگے نہیں بڑھا، یہ ایک خیانت. دوسری خیانت کیا ہے؟ دوسری خیانت یہ ہے کہ امانت اٹھانے کی صلاحیت تھی، اٹھا لیا، یہاں تک تو ادا کر دیا، لیکن اٹھانے کے بعد اب امانت کو سنبھال نہیں پا رہا ہے. اٹھایا ہے تو سنبھالے، ذمہ داری لی ہے تو سنبھالے اس کو، یہ خیانت. اور اس کے بعد امانت کو اٹھا تو لیا، سنبھال تو لیا ہے، لیکن اس کا پوری طریقے سے حق نہیں ادا کر پا رہا ہے. یہ خیانتوں کے طریقے ہیں. خیانت یہ صرف میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، خیانت صرف وہ نہیں ہے، خیانتیں بڑی بڑی. مثلا دین تباہ ہو رہا ہو اور ہمارے پاس یہ صلاحیت ہو کہ یہ عظیم امانت کو جا کر اٹھا لیں اور ہم نہ اٹھائیں تو ہم خیانت کار ہیں. خیانت تو صرف یہ نہیں ہے کہ ایک آدمی کو پیسہ واپس نہیں کیا، قرض لیا تو واپس نہیں کیا، یہ بہت چھوٹی سی خیانت. سو قرآن تباہ ہو رہا ہو، دین کو تباہ کیا جا رہا ہو، عزاداری پر تباہی آ رہی ہو اور امانت دار لوگ موجود ہوں لیکن امانت کو اٹھانے کے لیے تیار نہ ہو، خیانت ہے. عزاداری ایک بہت بڑی امانت ہے. عزاداری جو ہمیں دی گئی ہے، چونکہ آج شب عزا بھی ہے اس لیے عرض کر رہا ہوں، عزاداری ایک بہت بڑی امانت ہے. عزاداری تشیع کی پہچان ہے. عزاداری شیعت کا بھرم، عزاداری شیعت کی بقا کا راز ہے. عزاداری ایک امانت ہے جو امام سید سجاد سے ہم سے ملی ہے. عزاداری ایک امانت ہے جو جناب زینب کے ہاتھوں سے ہمیں ملی ہے. عزاداری ایک امانت ہے جس کے لیے 10 اماموں نے اس قدر زحمتیں اٹھائیں. یہ امانت داری ہے، یہ عزاداری امانت ہے. یہ امانت کون اٹھائے؟ امانت خیانت کاروں کے پاس نہیں جانا چاہیے. امانت کو اٹھانے کے لیے امانت دار لوگ آگے بڑھیں، یہ ذمہ داری ہے. کوئی یہ چپ کے بیٹھے رہے کہ نہیں لوگ تو عزاداری کر رہے ہیں، ہم اپنے گھر میں بیٹھے رہے ہیں، ہم سے کیا لینا دینا ہے. نہ، خدا نہ خواستہ یہ خیانت میں ہم شریک ہو جائیں. آپ دیکھیں کہ جو عزاداری جیسی عظیم ذمہ داری کو اٹھا رہا ہے، اس کے اٹھانے کا اہل بھی ہے یا نہیں ہے. عزاداری جاہلوں کے پاس ہو، نادانوں کے پاس ہو، عزاداری کے ساری ذمہ داری نادان ترین قوم کے لوگوں کو دے دی جائے اور پڑھے لکھے لوگ، اسکالرس لوگ، سمجھدار لوگ، وہ سب پیچھے بیٹھ جائے کہ ہمیں نہیں، اب تو لوگ کر رہے ہیں، ہمیں کیا کرنا ہے. یعنی اتنی بڑی امانت ایسے ہاتھوں میں دی جائے. آپ اپنے ایک بچے کو پڑھانا چاہتے ہیں تو دیکھتے ہیں کون سے اسکول میں جائیں، کون سے پرنسپل ہے، پرنسپل کیسا ہے، اسکول کیسا ہے، ان کا نظام کیسا ہے. چونکہ میرا بچہ ایک امانت ہے، ہم کس کے حوالے کریں، اس کا اس کا مستقبل کیا ہوگا. اپنے ایک بچے کے لیے اتنا سارا خیال کرتا ہے انسان، اور اتنی بڑی عزاداری کی امانت کے لیے کوئی بھی خیال نہیں. جس کے ہاتھ میں بھی دینا ہے دے کے بیٹھ جائیں چپکے سے کہ جو دل چاہے جو کرے. عجیب ہے یہ، واقعی یہ دردناک ہے، واقعی یہ نہایت ہی دردناک ہے کہ وہ لوگ جو ذمہ دار ہیں، وہ لوگ جو سمجھدار ہیں، وہ لوگ جو عزاداری کو لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں، وہ لوگ جو عزاداری کو صحیح شکل میں باقی رکھ سکتے ہیں، وہ لوگ خاموشی سے گھر میں بیٹھ جائیں اور دیکھیں کہ عزاداری کی شکل اگر بگڑ گئی تو ہم جائیں گے بھی نہیں. کیوں نہیں جائیں گے؟ عزاداری وہ چیز نہیں کہ جہاں پر گھر میں بیٹھ کر ہم اب گھر میں مجلس کر لیں گے کافی ہے. نہیں، عزاداری کے لیے نکلنا پڑے گا. اگر نہیں نکلتے ہیں تو خیانت ہو رہی ہے، اور چھوٹی سی امانت میں نہیں، بہت بڑی امانت میں خیانت ہو رہی ہے. جو عزاداری کوئی معمولی سی امانت نہیں ہے. آج کی شب قرآن کی شب ہے. قرآن کی آیتوں کو آ کر دین کے نام پر پامال کیا جائے اور کوئی انسان نہ نکلے کہ اس امانت کو اٹھائے. وہ ایک حرف بولنے کے لیے تیار نہ. ہم یہ نہیں کہتے کہ فتنہ ہو، ہم یہ نہیں کہتے کہ لڑائی جھگڑا ہو. اچھے طریقے بھی موجود ہیں، اچھا انداز بھی موجود ہے، اچھے لیکن انسان فکر تو کرے. جو دو دن پہلے میں نے عرض کیا، اس کو امانت تو سمجھے اللہ کی، اس کو رسول اللہ کی امانت تو سمجھے. سمجھے تو انسان فکر مند ہوگا، سمجھے تو انسان کو سوچنا پڑے گا، سمجھے تو انسان سوچنے پہ مجبور ہوگا کہ اس امانت کو، اس عظیم امانت کو، وہ امانت جو اگر پہاڑ پر نازل ہو جاتی تو پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہوتا.
उस अमानत को हम जैसे कमजोर लोग कैसे संभालें, किसके हाथ में दी जाए ये अमानत। कोई मर जाए तो एक मजहूल किस्म के आदमी को बुढ़ा के लाके चलो आओ सूरह रहमान पढ़ो, ये है अमानतदारी, आओ सूरह यासीन पढ़ लो किसी तरह से, चार पैसे देकर आओ घर में कुरान, ये नहीं है कुरान, इसको अमानतदारी नहीं कहते। कुरान कहता है कि यहूदी लोग ये कहते थे कि قالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء, यहूदी लोग कहते थे नसरानी कुछ भी नहीं है, नसरानी लोग कहते थे यहूदी कुछ भी नहीं है। फिर कुरान कहते हैं वो लोग कि जो जाहिल हैं वो भी ऐसे ही बातें करते हैं, जाहिल लोग, जाहिल लोगों का ये बातें करना, ये कुछ नहीं हम सब कुछ है। जैसे आज जाहिल जाहिल शिया ये कहता है कि वो फिरका कुछ नहीं, वो फिरका कुछ नहीं, वो फिरका हम सब कुछ है। जाहिल सुन्नी ये कहता है कि शिया कुछ नहीं है, वो कुछ नहीं, हम सब कुछ है। कुरान क्या कहता है, कुरान दूसरी जगह क्या जा कहता है कि ना लस्तुम अला शयइन, तुम सब के सब कुछ नहीं हो। ये अलग अलग सूरह में दोनों आयते हैं, पहले उनका माजरा बयान किया, ये जाहिल लोग इस तरह की बातें करते, तुम कुछ नहीं हो, तुम कुछ नहीं हो, तुम कुछ नहीं हो। फिर दूसरी जगह कुरान कहता है कि लस्तुम अला शयइन, तुम सब के सब कुछ भी नहीं हो, कब तक, हत्ता तुकीमु तौरात वल इंजील वमा अंजला इलैकुम मिन रब्बिकुम, जब तक कि तुम इंजील को कायम न कर लो, जब तक कि तुम तौरात को कायम न कर लो, जब तक कि तुम अल्लाह की तरफ से नाजिल होने वाली आयतों को कायम न कर लो, तुम कुछ नहीं। चाहे तुम्हारा नाम जो भी, चाहे तुम शिया हो, चाहे तुम सुन्नी हो, चाहे तुम सैयद हो, चाहे तुम शेख हो, चाहे तुम जो भी हो, अल्लाह को नामों से कुछ लेना देना नहीं। दिल का आसमा उन समझो, ये तुमने नाम लग रखे हैं, नाम हम कुछ नहीं चाहिए, नामों से हमें कुछ नहीं लेना देना। हमारे सामने कानून है, हमने कुरान को कानून बना के भेजा है, लिहाजा तुम जो भी हो, तुम अपने आप को जो भी समझते हो, जब तक कि तुम्हारी जिंदगी में और तुम्हारे माशरों में कुरान कायम ना हो जाए, तुम कुछ भी नहीं, वाकई कुछ भी नहीं। और आज पूरी दुनिया में देख रहे हैं कि उम्मत मुसलमान 1.5-2 अरब होते हुए भी कुछ नहीं, क्यों कुछ नहीं है, इसलिए कि कुरान बहुत पढ़ा जा रहा है, कुरान बहुत हिफ्ज किया जा रहा है, लेकिन कुरान माशरे में कायम होने को तैयार नहीं, कोई कुरान को कायम करने वाला नहीं है, कुरान के कानून को कोई कायम करने वाला तैयार नहीं है। इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह का कारनामा ये नहीं है कि बहुत बड़े फकीह थे, बड़े मुत्तकी थे, हाँ बहुत बड़े फकीह थे, बहुत बड़े मुत्तकी थे, ये सब कुछ थे, लेकिन उनका असली कारनामा ये है कि उन्होंने आकर कुरान को किताबों से निकाल कर माशरे में कायम कर दिया, कायम कर दिया, इसलिए कुछ हो गए। ये हम नहीं कह रहे, ये कुरान का कायदा है, कुरान का उसूलों में से, कुरान के उसूलों में से कि जब तक तुम कुरान को कायम ना करोगे, हत्ता तुकीमु तौराता वल इंजीला वमा अंजला इलैकुम मिन रब्बिकुम, जब तक वो चीज जो तुम पर नाजिल हुई है उसको कायम ना करोगे, ऐ रसूल तुम भी फिर कुछ नहीं हो। रसूल अल्लाह सब कुछ क्यों है, इसलिए सब कुछ है कि अगर अल्लाह के कानून को कायम करे, और इसी को कहते हैं विलायत। अजीजो मैंने पूरी आज गुफ्तगू करनी थी विलायत की, लेकिन शुरू में हमारी शब कदर की वजह से टाइम नहीं हो पाया, दूसरी बात शुरू। विलायत यानी क्या, विलायत का मतलब क्या है, वली का माना क्या है, विलायत का माना एक बहुत ही अजीब चीज़ हमारे जहन में जो राय हो गई वो अजीब है, ये बहुत ही अजीब, वाकई मैं पढ़ता भी हूँ और ताज्जुब भी होता है, लेकिन फिर बार बार पढ़ना पड़ता है। विलायत के माने हमने गदीर से क्या लिए हैं, हुकूमत, यही लिया है ना, हुकूमत यानी क्या, हुकूमत बना है हुक्म से, जहां हुक्म दिया जाए, हुक्म के जरिए से निजाम को संभाला जाए, कंट्रोल किया जाए पूरे निजाम को, इंसान ये ना सिर्फ ये नहीं कि ट्रैफिक के निजाम को और बीमारिस्तान को और हॉस्पिटल को और यूनिवर्सिटी, नहीं, इंसान के जितनी भी रूह और जिस्म की जरूरतें हैं उन सब के निजाम को संभालना किसके जरिए से, कानून और हुक्म के जरिए, इसको कहते हैं हुकूमत। गदीर के मैदान में जब हम आते हैं तो कहते हैं कि गदीर के मैदान में रसूलुल्लाह ने क्या ऐलान किया, अमीरुल मोमिनीन की हुकूमत का ऐलान किया, विलायत का ऐलान किया ना। विलायत के माना हम क्या करते हैं, हम कहते हैं विलायत के माना यह है कि जिस तरह से रसूलुल्लाह की हुकूमत थी वैसे ही रसूलुल्लाह के बाद अमीरुल मोमिनीन हाकिम है ना,
यही साबित करते हैं ना उनके सामने। फिर अहले सुन्नत उसके जवाब कहते हैं कि हाँ गदीर हमें कबूल है, गदीर को सब मानते भी हैं, सारे अहले सुन्नत मानते हैं, लेकिन वो ये कहते हैं कि नहीं गदीर में विलायत से मुराद हुकूमत नहीं, बल्कि विलायत से मुराद क्या है, क्या कहते हैं अहले सुन्नत? नहीं सुना? नहीं, अहले सुन्नत सब गदीर को मानते हैं, गदीर का इनकार नहीं कर सकते, इतना ज्यादा उनकी किताबों में गदीर का वाकया लिखा हुआ है। किसको कहते हैं मुतवातिर? मुतवातिर यानी वो कि जिसका इनकार मुमकिन ही नहीं, हर एक को करना पड़ेगा। उनके टेलीविजन पे भी आप देखें गदीर के दिन आ रहा होता है गदीर का पूरा, वो ये जुमला कहते हैं हाँ मनगुंत मौला फालियुल मौला ये रसूलुल्लाह ने कहा, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन जब हम कहते हैं कि इससे मुराद ये है कि अमीरुल मोमिनीन की हुकूमत, तो वो कहते हैं नहीं नहीं हुकूमत की बात वहाँ पर नहीं की थी, रसूलुल्लाह ने वहाँ पर कहा था कि जिसको मुझसे मोहब्बत है वो अली से भी मोहब्बत करे, और हम तो मोहब्बत करते हैं, यही है ना। फिर हम क्या करते हैं, फिर आकर मजलिसों में हम दसियों दलील देकर साबित करते हैं, और वाकई साबित करते हैं कि रसूलुल्लाह ने वहां फकत मोहब्बत की बात नहीं की थी बल्कि हुकूमत की बात कही थी, कहते हैं ना, ये मजलिसों की दलीलें सुनते रहते हैं ना, वो सारे करीने मजमे को बुलाना, मजमे को रोकना, धूप में करना, ये करना वो करना, ये सब क्यों अल्लाह कर रहे हैं? इसलिए अली से मोहब्बत करो, इसके कहने की क्या जरूरत है रसूलुल्लाह को? ये तो पहले कुरान कह चुके कुल्लाजरबा, ये जो कुरान पहले कह चुका है उसके रसूलुल्लाह क्यों इतने बड़े कारवान को रोक रहे हैं, धूप में रोक रहे हैं, खुतबा दे रहे हैं, सारी कुछ दूर कर रहे हैं, मोहब्बत करने के लिए कह रहे? नहीं, हम फिर दलील देते हैं, नहीं ये अमीरुल मोमिनीन की हुकूमत की बात कही जा रही है ना। इस हुकूमत किसको कहते हैं? वलायत, क्योंकि वली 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 के माने हुकूमत के भी होते हैं, वली के माने मोहब्बत के भी होते हैं, दोनों माने हैं। वली में बहुत सारे माने पाए जाते हैं, वली के माने आका भी होता है, वली के माने खादिम भी होता है, दोनों होता है। असल वली में जो है मुतजाद माने हैं, एक दूसरे के अपोजिट माना है। कहते हैं मौला अबीजर, मसलन जनाब जॉन क्या था जनाब अबूजर के गुलाम, मौला अबीजर। शहदाए करबला जब नाम पढ़ना शुरू, उसमें कई जगह जो है मौला मौला का लफ्ज है, मौला यानी क्या? वहां जो मौला आया है वो आका नहीं है बल्कि खादिम है, वहां मुराद गुलाम। तो मौला के माने गुलाम के भी हैं, मौला के माने हाकिम के भी हैं, मौला के माने आका के भी हैं, मौला के बहुत सारे माना है, बहुत सारे माना। लेकिन गदीर में हम आकर ये दलीलों से साबित करते हैं कि गदीर में जिस चीज का ऐलान किया गया वो अली इब्न अबी तालिब की हुकूमत थी, और विलायत के माने ही हुकूमत के हैं। ये जो कहते हैं अल्लाह वलीउल्लज़ीना आमनू, अल्लाह वली है यानी क्या? अल्लाह हाकिम है तुम्हारा। और विलायत शुरू भी कहां से होती है? कल जो मैंने दो हदीसें पढ़ी है वहां तक पहुंच गया। विलायत का आगाज परवरदिगार की जात से है, जिस तरह हर फजीलत का आगाज अल्लाह की तरफ से है, हर कमाल का रिसोर्स और सरचश्मा अल्लाह की जात है, वैसे ही विलायत का सरचश्मा भी अल्लाह की जात है। और हम ये दलील भी देते हैं, ये भी अहले सुन्नत दलील देते हैं। हम कहते हैं फलां को हम क्यों नहीं मानते, फलां को क्यों नहीं मानते? इसलिए नहीं मानते क्योंकि वली वही मुअय्यन कर सकता है कि जो अल्लाह की तरफ से, रसूलुल्लाह भी अपनी तरफ से मुअय्यन नहीं कर सकते। क्यों? इसलिए कि ये अल्लाह का हक है, असली हाकिम परवरदिगार है, क्योंकि वो खालिक है, उसने हमको पैदा किया है, सब कुछ उसका है, उसकी बारगाह में रसूलुल्लाह भी कहते हैं कि मैं फकीर हूँ परवरदिगार की बारगाह, अना अब्दुका ज़ईफ़ुल ज़लीलुल हकीरुल मिस्कीनुल मुस्तकीन, परवरदिगार की बारगाह में सब है, अंतुमुल फ़ुक़रा कुरान कहता है, उसमें खुद रसूलुल्लाह भी शामिल, सब के सब परवरदिगार की बारगाह में फकीर। फकीर यानी वो नहीं जो रोड पर भीख मांगता है, वो अपनी समझ, फकीर यानी ये कि जिसके पास अपना कुछ नहीं हो, दूसरों से मांग रहा हो। फकीर अरबी में किसको कहते हैं? फकीर अरबी में उसको कहते हैं जिसका अपना ना हो, दूसरों का मोहताज। मसलन एक इंसान को खाने के लिए अपना नहीं है तो दूसरों को मांग रहा है, ये खाने का फकीर है। लेकिन रसूलुल्लाह अल्लाह की बारगाह में किस बात के फकीर हैं? फजाइल के फकीर हैं, कमालात, जो कुछ भी मिलना है किसी को वो अल्लाह से मिलने वाला है, वरना नहीं मिले। विलायत भी किसकी है? विलायत रसूलुल्लाह की नहीं है, अपनी नहीं है रसूलुल्लाह की विलायत।
رسول اللہ کو حق نہیں کہے کہ میں ولی ہوں اللہ سے ہٹ کر. توجہ ہے بھائی آپ کو؟ یہ کسی کو حق نہیں ہے. جو بھی اللہ کے مقابلے میں آ کر ولی بن جائے اس کو قرآن نے کہا یہ طاغوت ہے. والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت, یہ طاغوت ہے. اور ہر ولایت جس کا رب اللہ کی ولایت سے ہو جائے وہ معتبر ولایت ہے. ولایت کا اعتبار کہاں سے پیدا ہوتا ہے؟ ولایت پروردگار سے. کیوں؟ اس لیے حکومت اللہ کی ہے. اللہ خود حکومت کرنے نہیں آیا ہے. تو اللہ نے کیا رسول اللہ کے ذریعے سے حکومت کی, امیر المومنین کے ذریعے سے حکومت کرنا چاہتا ہے, انبیاء کے ذریعے سے حکومت کرنا چاہتا ہے, اولیاء کے ذریعے سے حکومت کرنا چاہتا ہے. لیکن اصلی ولایت کس کی ہے؟ وہ پروردگار. وہ لوگ جو اللہ کی ولایت کو نہیں سمجھ پائے ان کے لیے امیر المومنین کی ولایت سمجھنا بھی ناممکن ہے. تو جو فرمایا آپ نے, اب آپ کو معلوم ہوا کہ ولایت کا توحید سے کتنا گہرا رابطہ ہے. ولایت یعنی کیا؟ یعنی اللہ کے حکم کے سوا کسی کا بھی حکم نہ ماننا. توحید یعنی کیا؟ توحید یعنی صرف ایک ذات کو ماننا. توحید صرف ایک ذات کو ماننے کو نہیں کہتے. توحید یعنی یہ کہ ایک ذات کو ماننا, ایک ہی کی حکومت کو ماننا, ایک ہی کی بندگی کرنا, ایک ہی کے سامنے ہاتھ پھیلانا, ایک ہی سے کچھ مانگنا, یہ سب توحید ہے. یہ سب توحید ہے. یا اس سے مانگنا یا جس کو اس نے اختیار دے رکھنا ہے مانگنے کا, یہ بھی عین توحید ہے. یہ وضاحت کر چکا ہوں. اگر کوئی جا کر رسول اللہ سے مانگتا ہے تو رسول اللہ سے نہیں مانگ رہا, در حقیقت یہ رسول اللہ کے ذریعے اللہ سے مانگ رہا ہے. چونکہ رسول اللہ کو جو کچھ ملے گا وہ اللہ کی طرف سے ملے گا. رسول اللہ کبھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں اپنی طرف سے تمہیں دے رہا ہوں, اللہ کی طرف سے ملے گا. جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی طرف سے. یہ ہے توحید. اس کو کہتے ہیں اصل توحید, یعنی سب کچھ اللہ کی طرف سے. شیطان جس توحید کا منکر تھا وہ کون سی توحید تھی؟ اللہ کو وہ بھی مانتا تھا, ایک ہی مانتا تھا. اللہ کو وہ خالق بھی مانتا تھا, اللہ کو وہ رب بھی مانتا تھا. وہ خود بھی کہہ رہا رب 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 مانتا تھا. لیکن کیا نہیں مانتا تھا اللہ کو؟ اللہ کو وہ حاکم نہیں مانتا تھا, ولی نہیں مانتا تھا. اللہ کہتا تھا میں یہ حکم دیتا ہوں سجدہ کرو, اس نے کہا میں یہ حکم میں نہیں مانتا, میں تیرا حکم قبول. کیا میں تجھے خالق مانتا ہوں, میں تجھے رب مانتا ہوں, میں تجھے ایک مانتا ہوں, لیکن میں تیری حکومت کو نہیں مانتا. کہ حکومت کو مانوں گا تو اس کے حکم کو بھی ماننا پڑے گا. شیطان نے کس چیز سے انکار کیا؟ اللہ کی ولایت سے انکار کیا. اور جہاں بھی ولی کی حکومت سے انکار کیا جائے یہ ایک طرح کی شیطنت ہے. یعنی حکم سے انکار کر, یہ کہہ کہ اللہ میں تجھے تو مانتا ہوں لیکن تیری حکومت نہیں مانتا, یہ کون سی بات ہوئی؟ کوئی آ کے یا رسول اللہ ہم آپ کو تو مانتے ہیں لیکن آپ کی حکومت نہیں مانتے, یہ ماننا ہوگا. یا امیر المومنین ہم آپ کو تو بہت مانتے ہیں لیکن آپ کا حکم یہ ہم نہیں مانتے. بچے جوان اپنے بچے, ہمارے بھائی, ہمارے عزیز, ہمارے مومن بھائی, اپنے آپ کو ایسے امور سے بچائیں. کیونکہ اللہ کو ماننا کافی نہیں ہے جب تک اس کا حکم نہ مان لیا جائے. اللہ کو مان کر اس کے حکم کو نہ مانے تو فرشتوں جیسا جن بھی ابلیس بن جاتا ہے. تھا جن لیکن اتنی عبادت کی تھی فرشتوں جیسا نظر آنے لگا تھا, لیکن کیا ہو گیا؟ کس چیز سے انکار کیا؟ حکومت سے, ولایت سے انکار کر دیا. حکومت یعنی ولایت. خوب ہم آ کر کیا ثابت کریں؟ حکومت یہاں سے, حکومت شروع کہاں سے؟ اللہ کی حکومت, رسول اللہ کی حکومت, امیر المومنین کی حکومت. اگر یہ حکومتیں ہم کو سمجھ میں آ گئی ہوتی تو آج ولایت فقیہ بھی ہم کو بہت ہی آسانی سے سمجھ میں آ جاتی. ہم چونکہ ولایت کو بیچ میں آ کر دیکھتے ہیں لہذا نہ اوپر کی ولایت سمجھ میں آتی ہے نہ نیچے کی ولایت سمجھ میں آتی ہے. مشکل ہماری یہ ہے. لیکن اگر حکومت کو ہم شروع سے, ولایت کو کہاں سے دیکھتے؟ اللہ سے دیکھتے ہوئے اگر آتے
اتنی بار کہا جاتا ہے، یہ بار بار آیتیں پڑھو، اللہ ہو ولی الذین آمنوا. اور ولایت کا کام کیا ہے؟ ولایت کا کام یہ یخرجہم من الظلمات الی النور. ولایت کا اصلی مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو تاریکی سے نکال کر نور کی طرف لے کے جائے. جہالت کی تاریکی، کردار کی تاریکی، رذیلتوں کی تاریکی سے نکال کر فضیلتوں کے نور کی طرف لانا، یہ ہے ولایت. اگر انسان تاریکیوں میں پڑا ہے، یعنی ولایت سے رابطہ ٹوٹا ہوا ہے. ولایت تربیت کا ایک بہت ہی عظیم نظام ہے، اسی کے مقابلے میں برات ہے. اب واقعاً کم وقت بھی کم ہے اور زیادہ وقت ہو گیا واقعاً، تو آج دیر بھی مجلس شروع ہوئی لیکن جلدی ختم کر دیں. ولایت کے بالکل مقابلے میں برات ہے. ولایت سے بنا ہے تولا، برات سے بنا ہے تبرع. اب تبرع بھی صحیح سمجھیں، تبرع کیا ہے؟ جس طرح سے ولایت کا آغاز اللہ سے ہوتا ہے، اسی طریقے سے برات کا آغاز بھی اللہ کے دشمنوں سے ہوتا ہے. ولایت کس کے لیے؟ اللہ اور اللہ والوں کے لیے. حتیٰ ایک دو مومن کے درمیان میں بھی ولایت کا رابطہ ہونا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ مومن اللہ کا بندہ، اللہ والا ہے. جناب موسیٰ سے پوچھا کہ موسیٰ تم نے میرے لیے کیا کیا؟ کہ پروردگار تیرے لیے نمازیں پڑھی، تیرا ذکر کیا، تیرے سجدے کیے، روزے رکھے. کہا موسیٰ یہ سب کچھ تم نے میرے نبی سے، اللہ کہہ رہا ہے، یہ سب میرے لیے نہیں کیا. یہ جو نماز پڑھی وہ تمہارے اطمینان قلب کے لیے تھی، یہ جو تم نے روزہ رکھا وہ تمہارے حفاظت کے لیے تھا، یہ جو تم نے ذکر کیا وہ خود تمہارے لیے نور تھا، تم نے میرے لیے کیا کیا؟ اے موسیٰ تم نے میرے لیے، یہ سب تو کچھ تمہارے لیے تھا، اگرچہ تم نے میرے ہی نیت سے کیا لیکن یہ سب کچھ تمہارے لیے تھا، تم نے میرے لیے کیا کیا؟ جناب موسیٰ خاموش ہو گئے، جواب نہیں تھا. جناب موسیٰ وہ جو کلیم اللہ تھے، وہ جو بہت بڑھ بڑھ کے بولتے تھے، وہ جن کو بہت اچھا بولنا آتا تھا، وہ بھی اللہ کی بارگاہ میں خاموش چپ کھڑے ہو گئے. اے اللہ میں کیا بتاؤں، کیا بتاؤں؟ تو اللہ نے خود ہی کہا، کہا کہ اے بتا، اے اللہ تو خود ہی بتائے کہ میں تیرے لیے کیا کر سکتا ہوں. حل والیت ولیاً وعادیت عدواً، کیا تم نے میرے لیے کسی ولی سے میرے محبت کی، اور کیا تم نے میرے کسی دشمن سے دشمنی کی؟ اگر یہ کام کیا تو یہ میرے لیے ہے. تو ولایت اور برات فروع دین کے دسویں نمبر میں نہیں ہے. ولایت اور برات اگر نہ ہو تو توحید ہی شروع نہیں ہوگی. اصول دین کا آغاز ولایت اور برات سے لگے. لا الہ یعنی برات، یعنی بیزاری، یعنی انکار، یعنی تبرع. لا الہ یعنی تبرع. تبرع کا آغاز بھی کہاں سے ہوتا ہے؟ ابھی ہماری نادانی کہ ہم نے اتنا چھوٹا سا تبرع بنا کر پیش کیا ہے کہ خود ہمیں بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ واقعی کیا مسئلہ ہے. تبرع ایک سلسلہ ہے جو ہمیشہ سے جاری ہے اور ہمیشہ جاری رہے گا. جو بھی اللہ اور اللہ والوں کا دشمن بن کر آتا رہے گا، اس سے ہمیں بیزار رہنا، یہ ہے تبرع. بیزار رہنا، نفرت کرنا، یعنی صرف زبان سے نفرت کرے، یعنی اس کے ہر عمل سے. فرعون سے بیزاری، یہ ہے برات. شیطان سے دوری، یہ ہے تبرع. ابو جہل، ابو لہب سے بیزاری، یہ ہے برات. امیر المومنین کے دشمنوں سے بیزاری، یہ ہے تبرع. حسین ابن علی کے دشمنوں سے بیزاری، یہ ہے برات. لیکن بیزاری فقط زبان سے نہیں، بیزاری یعنی کیا؟ آپ کسی سے کہتے ہیں میں تم سے بیزار ہوں، یعنی اس کے کسی غلط عمل کو دیکھ کے بیزار ہو رہے ہیں. تو جب کسی کے غلط عمل کو دیکھ کر اس سے بیزار ہوا جاتا ہے، یعنی آپ نے ذات سے بیزاری بعد میں کی ہے، پہلے اس کے عمل سے بیزاری کی ہے. تو جب ہوئی آپ نے، ہاں، عمل کے نتیجے میں ذات سے خود بخود ہو جائے گی اگر وہ پڑھنے والا نہ ہو. تو محبت ہے فضیلتوں سے اور صاحبان فضیلت سے، اور فضیلت کا اصلی سرچشمہ اللہ کی ذات ہے. اللہ نے اپنی ولایت دی ہے، ایک کو دی، دو کو دی، چونکہ اللہ کی حکومت چلنی ہے، اللہ کا نظام چلنا ہے، اللہ کی حکومت کے سائے میں زندگی گزارنا ہے. ٹھیک ہے ہمارے ملک میں نظام ڈیموکریسی ہے، لیکن اپنی روح پر تو ہم اللہ کے نظام جاری کر سکتے ہیں. ہم اگر امیر المومنین کی ولایت کے قائل ہیں تو حکومت کسی کی بھی ہو، ہمارے وجود پر تو امیر المومنین کی حکومت ہو.
विलायत इसे कहते हैं। और बरात यानी क्या, अगर हम किसी से बरात करते हैं तो हमारे वजूद से उसके सिफात दूर हो जाएं। बरात तो जबान से सिर करने का नाम नहीं है, जबान से भी ज़रूरी है, नज़ाकतों का ख्याल रखते हुए, मौकों को देखते हुए नज़ाकतें ज़रूरी। जो कुरान खुद ही कहता है कि तुम अल्लाह के दुश्मनों को, दूसरों के खुदाओं को बुरा ना कहो, खुद कुरान कहता है। तबर्रा ज़रूरी है, लेकिन खुद कुरान कहता है नहीं, तुम हमारे मुकाबले में जो दुश्मन को बुरा ना कहो, तुम अगर बुरा कहोगे तो उसके मुकाबले वो भी बुरा कहना शुरू कर देंगे। मतलब बरात का एक ख़ास अंदाज़ है, एक नज़ाकत है, एक महल है, एक मकाम है, एक तरीक़ा है, एक अंदाज़ है। वो सारे तरीक़े आइमा ने हमको बता दिए हैं, अम्बिया ने हमको बता दिए हैं। अम्बिया अम्बिया आइमा के बताए हुए तरीके छोड़कर आप मेरी बात पे अमल करेंगे तो धोखा खा जाएंगे। अम्बिया और आइमा के रास्ते पर चलना है। तो विलायत ये है चीज़ों, विलायत यानी दरहकीकत एक इलाही कानून का निज़ाम। अब इस पर बहुत तफसीली गुफ्तगू, इस पर मैं पूरा अशरा पढ़ चुका हूँ पिछले साल मुहर्रम में, इंटरनेट पर भी उसकी तकरीरें मौजूद हैं किसी हद तक, आप जो है चाहे तो तफसील में, जो बहुत ही बड़ा नज़्म मौजू है। असल इंसान की खुदसाज़ी में, इंसान की तरबियत में सबसे बड़ा रोल जो अदा कर सकता है वो तवल्ला और तबर्रा है, यानी किसके साथ रहना है, किससे बेजार होकर रहना है। विलायत यानी किसके साथ जुड़ के रहना है, किससे कभी जुदा नहीं होना है। ये नहीं कि मुहर्रम आया तो नज़दीक हो गए, मुहर्रम चला गया, नहीं, ज़िंदगी भर किससे जुड़े रहना है, किससे जुदा नहीं होना है, और किससे हमेशा जुदा होकर रहना है, हमेशा बेजार रहना है। किसके अमल से, किसके किरदार से, किसके अंदाज से, किसके तरीके से, किसकी फिक्र से, किसकी आइडियोलॉजी से, किसके अंदाज से, किससे बेजार होकर रहना है, किससे रबते को छोड़ के रहना है। बेजार जिनसे होकर रहना है इसको कहते हैं बरात और तबर्रा, और जिससे जुड़ के रहना है इसको कहते हैं विलायत और तवल्ला। अगर विलायत सही तरह से समझ में आ जाए तो फिर खुद समझ में आना, अल्लाह की विलायत भी समझ में आएगी, रसूलुल्लाह की विलायत भी समझ में आएगी, अमीर मोमिनीन की विलायत भी समझ में आएगी, फुकहा की भी विलायत समझ में आएगी। क्यों? इसलिए कि आइम्मा की गैर मौजूदगी में अल्लाह के कानून को कौन नाफिज कर सकता है? वही जो अल्लाह के कानून को बेहतर तरीके से जानता है, वो जो पाकीज़ा भी है, वो जो मुत्तकी भी है, वो जो खयानत भी नहीं करता, वो जो आगे अल्लाह के कानून को पूरे तरीके से नाफिज करता है। आसानी से समझ में आता है, लेकिन अगर पूरा निज़ाम नहीं समझ में आया तो ना अल्लाह की विलायत समझ में आती, खुदा के कसम वाकई ना अल्लाह की विलायत समझ में आती है, ना रसूलुल्लाह की विलायत समझ में आती है, ना अमीरुल मोमिनीन की विलायत समझ में आती है, ना आइम्मा की विलायत समझ में आती है, ना फुकहा की विलायत समझ में आती है। अब कोई आके कहे कि ये कैसे हो सकता है, फ़कीर तो गैर मासूम होता है, मासूम अल्लाह इमाम मासूम है, दर्जे बुलंद बुलंद हैं, दर्जे अलग अलग हैं। खूब अगर ये बतला समझा होता इंसान समझ लेता, अल्लाह की विलायत और रसूलुल्लाह की विलायत दर्जे के एतबार से देखें अल्लाह और रसूल को तो कितना फ़र्क है। दर्जे के लिहाज से अगर देखें, मकाम के लिहाज से देखें, अल्लाह की ज़ात क्या है, रसूलुल्लाह की ज़ात क्या है, दर्जे के लिहाज से कितना फ़र्क है, लेकिन विलायत के लिहाज से ज़र्रा बराबर फ़र्क नहीं हो। क्यों? इसलिए अगर कोई ये कहे कि अल्लाह को तो हम मानते हैं लेकिन रसूलुल्लाह को थोड़ा थोड़ा मानते हैं, तो निज़ाम नहीं चल पाएगा। वमन युति अल्लाह वमन युति रसूल फ़कत अता अल्लाह, तो इताअत में नहीं फ़र्क कर सकते, क्योंकि अगर इताअत में फ़र्क करोगे तो निज़ाम ख़राब हो जाएगा। या अमीरुल मोमिनीन के ज़माने में कोई आगे कहता कि अमीरुल मोमिनीन तो मासूम है लेकिन मालिक अश्तर तो मासूम नहीं है, चलो मालिक अश्तर तो बहुत अजीम है, उस्मान इब्ने हुनैफ तो मासूम नहीं है, वो मासूम के गवर्नर हैं, इमाम अली इस्लाम ने उनको अपना गवर्नर अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास को बना के भेजा है। कोई आगे कहे कि अमीरुल मोमिनीन की बात तो हम मानेंगे चूँकि वो मासूम है, लेकिन अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास की बात नहीं माने क्योंकि ये तो मासूम नहीं, तो अमीरुल मोमिनीन क्या कहेंगे? क्योंकि अगर तुम मेरे गवर्नर की बात नहीं मानोगे तो मेरी बात भी नहीं मानते, यानी तुम मेरी हुकूमत से इनकार कर रहे हो क्योंकि मैंने गवर्नर बना के भेजा है, और जब तक मैं बनाए हुए तुम्हारी जिम्मेदारी है मानना, हाँ गलती करे मैं हटा दूंगा लेकिन जब मैंने बना के बाहर भेजा है तुम्हें मानना, अगरचे वो गैर मासूम है लेकिन मानना, क्योंकि निज़ाम नहीं चल पाएगा। निज़ाम में इताअत ज़रूरी है, असली इताअत अल्लाह की है, फिर अल्लाह जिसको चाहे उसकी बुती बनाना चला शुरू कर।
का फुकहा को क्यों मानते हैं? इसलिए नहीं मानते कि फुकहा अगर अपना हुक्म देना शुरू कर दे, अगर फुकहा अपनी तरफ से हुक्म दे तो फुकहा भी तागूत हो जाएंगे। अगर एक आलिम आकर अपनी तरफ से कोई हुक्म दे तो यह भी तागूत हो जाएगा। आलिम की जिम्मेदारी है कि फकत कुरान और हदीस और रसूलों से बताए हुए जरिए से सिर्फ अल्लाह का हुक्म निकाल के दे, और जब वो अल्लाह का हुक्म दे रहा है तो इताअत में वो हम आलिम की इताअत नहीं कर रहे हैं, फकीह की भी नहीं कर रहे हैं, दर हकीकत ये अल्लाह के हुक्म की इताअत कर रहे हैं, मासूम की इताअत कर रहे हैं, नबी की इताअत कर रहे हैं। तो गुफ्तगु थोड़ा लंबी हो गई, माजरत चाहता हूँ उसके लिए। अलबत्ता आज की शब जो है जगने की शब, आज के सब वाकई जगने की शब, इंशाल्लाह तौफीक रहे और आज के सब से पूरी तरह इस्तेफादा कर सकें। अलबत्ता ये बुजुर्गान कहते हैं कि शब कद्र का बेहतरीन अमल ये है कि इंसान मारिफत हासिल करे। नहीं मालूम ये चंद कलमात जो हमारे अपने नहीं हैं, हम तो सिर्फ ज़रिया से लिखे जो असातीद ने बयान किए, जो बुज़ुर्गों ने बयान किए, अगर ये आपकी मारिफत का कुछ ज़रिया बन जाए तो शायद शब कद्र का कुछ हिस्सा हमको दर्क हो गया, और इंशाल्लाह और बेहतर तरीके से शब कद्र हमारी दर्क हो। शब कद्र है, बाद में और शब कद्रें आ रही हैं, माह रमज़ान का आखिरी अशरा परसों से शुरू हो जाएगा। आखिरी अशरा वो है कि पूरे 10 दिन रसूलुल्लाह एतकाफ़ की हालत में रहा करते थे। अभी हमारे जब एतकाफ़ की बात समझे कहते अरे ये तो अजीब है वाकई, जैसे मैंने पहले दूसरे दिन कहा था ना कि तकसीम कर दिया अमाल को, कुछ अमाल का ये शिया के अमल नहीं, सुन्नी के अमल, ये नहीं है। इस्लाम सब के लिए, इस्लाम जो कुछ है रसूलुल्लाह का जितना अमल है वो सब के लिए। यहाँ तक कि एक साल रसूलुल्लाह को जंग में जाना पड़ा, शायद जंगे बद्र ही के बाद, जो जंगे बद्र कल के दिन वाकई हुई थी 17 रमज़ान को, और आने में रसूलुल्लाह को बहरहाल देर हुई होगी, अब ये दकीकन नहीं मालूम कि उसी साल का वाकया जंगे बद्र का या किसी और जंग का, कि एक साल रसूलुल्लाह को जंग की बुनियाद पर रसूलुल्लाह माह रमज़ान में वतन में नहीं थे और 10 दिन रसूलुल्लाह एतकाफ़ में नहीं बैठ सके, तो अगले साल जब माह रमज़ान आया तो 20 दिन तक रसूलुल्लाह एतकाफ़ में बैठे, 20 दिन तक। लेकिन हमारे लिए जो हुक्म है वो 10 दिन का या 20 दिन का नहीं, बल्कि हमारे लिए 3 दिन का हुक्म है एतकाफ़। बाद लोग सवाल करते हैं ये तो हमारे यहाँ है, और जाके तौज़ील मसाइल में पूरा चैप्टर रखा हुआ है एतकाफ़ को उठा के पढ़ लें। कुरान की आयतें कहती हैं वल मुतकफीन मुतकफीन, कितनी मतलब एतकाफ का जिक्र कुरान में है, हम क्या करेंगे सब कुछ दूसरों को दे दें। एतकाफ यानी क्या? यानी जिंदगी की सारी भाग दौड़ गहमा गहमी और जिन चीज़ों में हमने अपने आप को बांध रखा है उन सब से आज़ाद करके 3 दिन जाकर अल्लाह के घर में बैठ जाओ अल्लाह के लिए। ये काम पहले तौर पर इंसान को थोड़ा सख्त लगता है, लेकिन जो ये काम करता है उसको उसकी लज्जत का जब एहसास होता है तो छूटना बहुत मुश्किल होता है, यानी छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। अभी हम ईरान में जब होते हैं और एतकाफ़ की नौबत आती है, इतनी लंबी लाइनें लगानी पड़ती हैं एतकाफ़ में अपना नाम लिखवाने के लिए। पहले साल हम लोग ईरान गए थे और जाके खड़े हुए, गर्मी भी बहुत थी, तो 2 मरतबा वहाँ एतकाफ़ होता है, माह रजब में होता है 13 रजब से लेकर 15 रजब तक, और माह रमज़ान में तो चलता रहता है। यानी बहुत देर तक धूप में लाइन में लग के खड़ा होना पड़ा कि ताकि हमारा नाम भी एतकाफ़ में, जगह नहीं होती। मुसलमान हुक्म ये है कि मस्जिद जामे में सिर्फ एतकाफ़ होता है। अभी कुम इतना बड़ा शहर है, एतकाफ़ करने वाले लोग इतने ज़्यादा हो गए हैं कि कई 100 सालों से जो जो मस्जिदें मस्जिद जामे थी या जिसमें कभी कभी भी जुमा हुआ है उन सारी मस्जिदों में लोग बैठाए जाते, फिर भी जगह कम पड़ जाती। और जगह कितनी मिलती है? 2x1x3 फीट की जगह सिर्फ मिलती है, पैर फैलाना मुश्किल होता है अगर कोई सोना चाहे, यानी 6 फीट की जगह नहीं मिलती कि आराम से लेट जाए। 1x3 फीट, 3 फीट लंबी 1 फीट चौड़ी जगह मिलती है, इतनी में अपना तकिया रख के जब आराम करना हो, थक गए तो आके सो जाओ।
इतना रश होता है, इतना ज़्यादा लोग आते हैं, बार बार आते हैं, क्यों? जिन्होंने इस लज्जत को महसूस कर लिया कि सारी दुनिया से कट कर 3 दिन अल्लाह के लिए अल्लाह की बारगाह में आए। पिछले साल कुछ 14 लाख शायद लोग बैठे थे, इसलिए 14 लाख लोग बैठे थे कि और जगह नहीं थी, तो जो हम खा रहे हैं यहाँ पे 14 लोगों को बैठना मुश्किल हो जाता है हमारे शहरों में, क्यों? इसलिए कि इन लज्जतों को नहीं बताया गया है, इन लज्जतों से आशना नहीं किया गया है, अल्लाह की बारगाह में आने की लज्जत से नहीं हमें, अल्लाह की बारगाह में आकर कभी हमारे आंसू नहीं निकले हैं कि मुझे लज्जत को समझे कि इन आंसू की लज्जतें क्या होती है। ये कोई अमीरुल मोमिनीन से जाकर पूछे कि किस तरह गिरिया कर रहे हैं, किस तरह गिरिया कर रहे हैं, इस तरह गिरिया कर रहे हैं कि गिरिया करते करते गश खाकर ज़मीन पर गिर पड़े। बाद लोग कहते हैं कि अमीरुल मोमिनीन इसलिए गिरिया करते थे कि हम लोगों को दिखाने के लिए, माशाल्लाह माशाल्लाह, कैसी बात। हाँ, अमीरुल मोमिनीन को देख कर हम ज़रूर ये अमल करें, लेकिन अमीरुल मोमिनीन शहर को छोड़कर, मस्जिद को छोड़कर तन्हा चले जा रहे हैं, बाग में दाखिल होते चले जा, बाग में जाकर जाकर तन्हा बैठ कर रो रहे हैं, गिरिया कर रहे हैं, आंखों से आंसू गिर रहा है, माशाल्लाह, ये कोई रोल प्ले कर रहे हैं अमीरुल मोमिनीन? अमीरुल मोमिनीन की अपनी जिंदगी, चूंकि इसकी लज्जतों को हम समझ नहीं सकते, हम जानते नहीं, इसलिए हम महसूस नहीं कर सकते कि क्या है, इससे थोड़ा आशना होने की जरूरत है। गुनाहों ने हमारे दिल को इतना सख्त कर दिया है कि ये लज्जतें, हमारे दिल नरम नहीं होता। खुद इन शबों में आकर थोड़ा इंसान इस्तिग़फ़ार करे पहले, ताकि दिल थोड़ा सा नरम हो, जब नर्म हो तो फिर आंखों से आंसू भी आएगा, फिर वो लज्जत भी महसूस होना शुरू होगा। दिल नर्म चाहिए इंसान, इतना रोए गश खाकर ज़मीन पे गिर पड़े, वो तो पता नहीं कितनी मरतबा अमीरुल मोमिनीन जाते रहे, किसी को क्या पता, वो तो एक मरतबा एक रावी पीछे पीछे चला गया, देखे आज क्या कहाँ जाते हैं अमीरुल मोमिनीन, चलो देखते हैं। ये तो एक शब्द का माजरा हमको मालूम है ना, एक मरतबा रावी चला गया था कि क्या होता था, रात की तारीकी में सबको छोड़कर अमीरुल मोमिनीन निकल पड़ते हैं, निकल के शहर से बाहर चले जाते हैं, शहर से बाहर निकल के नखलिस्तान में, उसमें आज का आज चलते हैं, देखते हैं लोग क्या करें। इस कदर गिरिया किया, गश खाकर ज़मीन पे गिर पड़े, जब करीब पहुंचा, करीब पहुंच कर उसने जिस्म को छुआ, देखा जिस्म लकड़ी की तरीके से सख्त हो गया। अब ये हालत हम नहीं जानते, क्योंकि इस हालत तक हम कभी पहुँचे ही नहीं कि महसूस कर सकें, इस हालत का हमने कभी एहसास ही नहीं किया, उससे नज़दीक की मुमकिन है कभी कोई हालत बसायत में इंसान की हो गई, लेकिन उस हालत तक नहीं पहुँचा। फिर वो घबराया हुआ आया जनाब ज़हरा के दरवाजे पर, वाह अमीरुल मोमिनीन इस दुनिया से गुजर गए, अंदर से आवाज़ आई, तूने क्या देखा? कहा कि मैंने देखा किस तरह गश खाकर ज़मीन पर गिर पड़े हैं, जिस्म लकड़ी के तरीके से सख्त हो गया है। कहा जा वापस चला जा, पानी छिड़क दे, कुछ नहीं हुआ है, क्योंकि ये मंजर तो मैं रोज़ाना अपने घर में देखती हूँ, मैं रोज़ देखती हूँ ये मंजर। इस लज्जत से हमको आशना नहीं किया गया, इसलिए शब कद्र का मजा भी नहीं आ पाता है, सजदों का मज़ा नहीं आ पाता है, तुलानी सजदे में मज़ा नहीं आता है, वाकई में आशना। दुआ करें परवरदगार से कि तौफीक दे परवरदगार कि हम थोड़ा आशना हो सके इन लज्जतों से। ये वो लज्जतें हैं जो कभी खत्म ना होने वाली लज्जत है। जब अमीरुल मोमिनीन की ये कलमात बड़े परवरदगार आगे इंसान दुआ करना शुरू कर, परवरदगार तू देख रहा, जो सर पर अमीरुल मोमिनीन के ज़र्ब लगी है तो वहाँ भी कलमा फुज़्तु रब्बिल काबा, ए मेरे अल्लाह तू देख रहा, ए मेरे परवरदगार तू देख रहा, तूने मेरी ज़िंदगी के एक एक लम्हे को देखा, इसलिए कि मैंने भी अपनी पूरी ज़िंदगी के एक एक लम्हे में तुझे देखा है, और जो कुछ किया है वो तेरे लिए किया है, तो पूरी ज़िंदगी तू देख चुका है, और पूरी ज़िंदगी जो कुछ करने के बाद आज जो अमीरुल मोमिनीन के फुस्तों पर देखा। और मसाइल सुनेंगे बाद में इंशाल्लाह, मजलिसें होंगी, आज शबे ज़रूरत है, थोड़ा सा वक्त ज़्यादा लग रहा है तो माफ़ कीजिएगा, मैं सिर्फ 2 वाक़या पेश करना चाहता हूँ, 2 छोटा छोटा सा वाक़या, वही मसाइल समझिए, ज़्यादा मसाइल नहीं पड़ेंगे। दोनों वाक़या रसूलुल्लाह के साथ पेश आया, दोनों वाक्य, एक वाक्या वही है जो मैंने आपके सामने खुतबे शाबानिया सुनाया, खुतबे शाबानिया इशारा किया सुनाया नहीं,
خطبہ شعبانیہ جو ماہ رمضان کے سلسلے میں جب رسول اللہ خطبہ دے رہے تھے خطبہ دیتے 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 یہ خطبہ خود امیر المومنین نے بیان کیا. خطبہ امیر المومنین فرماتے ہیں فقمتو میں کھڑا ہو گیا, میں خود کھڑا ہو گیا. ان رسول اللہ خطبہ دے رہے تھے, امیر المومنین کھڑے ہو گیا. اس سے ایک نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ خطبے کے درمیان میں کھڑا ہونا کوئی بے ادبی کی بات نہیں ہے. اگر سلیقے سے کھڑا ہوا جائے, اگر پوچھنے کے لیے کھڑا ہوا جائے, اگر سوال کرنے کے لیے کھڑا ہو جائے, نہ اس سے فرش کی توہین ہے, نہ منبر کی توہین ہے, نہ ذاکر کی توہین ہے, کسی کی نہیں توہین ہے. رسول اللہ کی جب توہین نہیں تو ہم جیسے انسانوں کی کیا حیثیت ہے, کیا مجھے. امیر المومنین کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کے پوچھتے ہیں, سوال کرتے ہیں, ما افضل الاعمال فی حاضر الشهر. یا رسول اللہ, آپ جو رسول اللہ نے پورے خطبے میں ماہ رمضان کے سارے اعمال اور ساری عظمتیں بیان کی, تو امیر المومنین نے رسول اللہ سے پوچھا ما افضل الاعمال فی حاضر الشهر, اے رسول اللہ اس مہینے کا بہترین اور افضل ترین با فضیلت ترین عمل کون سا عمل ہے؟ رسول اللہ نے جواب دیا, جواب یہ تھا الورع عن محارم اللہ. اس مہینے کا بہترین عمل یہ ہے کہ محارم خدا اور حرام خدا اور حرمت خدا سے اپنے آپ کو پرہیز کر, حرام سے انسان پرہیز کر, یہ بہترین عمل. سر روزے کا ایک بہت ہی بڑا فلسفہ ہے, انسان حرام سے اپنے آپ کو ہر طرح سے بچائے. یہ سوال تھا اور رسول اللہ کا یہ جواب تھا. یہ جواب دے چکے تو اب کیا ہونا چاہیے تھا؟ اب رسول اللہ کا خطبہ پھر جاری ہو جانا چاہیے تھا, لیکن ایسا نہیں ہوا. عزیزوں, رسول اللہ خطبہ دے رہے تھے, خطبے میں امیر المومنین نے سوال کیا, سوال کا جواب بھی رسول اللہ نے دے دیا. اب کیا چاہیے تھا؟ اب یہ چاہیے تھا خطبہ اسی طریقے سے پھر جاری ہو جائے, لیکن ایسا نہیں ہوا. بلکہ کیا ہوا, یہ جواب دینے کے بعد رسول اللہ گریا کرنے لگے. یہ جواب دینے کے بعد رسول اللہ رونے لگے, خطبے میں رونے لگے, سب کے سامنے رونے لگے. رسول اللہ کمزور دل کے انسان نہیں ہے کہ ہر بات پر رو. رسول اللہ نرم دل کے انسان ضرور ہے, کمزور دل کے انسان نہیں. مرد کمزور ہوتا ہے جو ہر بات پر اس کو رونا آ جائے, تو رسول اللہ ہر بات پر نہیں روئے. کوئی ماجرا ہے کہ رسول اللہ نے خطبے کو چھوڑ دیا, خطبے کو روک دیا, روک کر گریا کرنے لگے. جب رسول اللہ گریا کرنے لگے تو امیر المومنین نے پھر سوال کیا, ما یبکیک یا رسول اللہ, اے رسول اللہ کس بات نے آپ کو رلا دیا؟ کیونکہ امیر المومنین کے لیے یہ مسئلہ ہے میں کہ کیوں امیر رسول اللہ رو رہے, کس بات نے رسول اللہ کو رلایا ہے؟ تو رسول اللہ نے جواب میں فرمایا کہ اے علی, جو کچھ تمہارے ساتھ اس ماہ رمضان میں کیا جائے گا, ہمارا مصائب یہی ہے. اے علی میں تمہیں دیکھ کے رو رہا ہوں. اے علی, آج تم کھڑے ہو کے سوال کر رہے ہو, لیکن آج 34-35 سال پہلے جب رسول اللہ خطبہ دے رہے ہیں, 35 سال پہلے رسول اللہ مسجد نبوی میں بیٹھ کر کوفے کی مسجد کا منظر دیکھ رہے ہیں, اس لیے رسول اللہ گریا کر رہے ہیں, اس لیے رسول اللہ رو رہے ہیں. یہ ایک واقعہ ہے. اس کے بعد امیر المومنین نے ایک سوال اور کیا, اب اس کے لیے وقت لگے, جملہ جملہ سمجھنے کے لیے تھوڑا وقت چاہیے, انشاءاللہ پھر کبھی آپ کے سامنے عرض کریں گے. لیکن دوسرا واقعہ یہ ہے, ایک واقعہ ہو گیا, دوسرا واقعہ پھر یہ ہے, جنگ خندق ہے, امیر المومنین میدان جنگ میں گئے ہیں, جنگ کر رہے ہیں, سامنے جو ظالم دشمن آیا ہے وہ بھی میدان حرب میں مضبوط کامل ہے, ہر اعتبار سے ناقص ہے لیکن جنگ کے اعتبار سے بہت کامل ہے. بہت دیر تک جنگ ہوئی, عام طور سے جنگوں میں امیر المومنین کو کسی کے مقابلے میں زیادہ دیر تک نہیں لڑنا پڑتا تھا, لیکن عمر ابن عبدود جنگ فن حرب کے اعتبار سے اتنا کامل تھا کہ دیر تک جنگ ہوتی رہی, اتنی گرد اڑی کہ دونوں جنگ کرتے کرتے چھپ گئے گرد میں, یہاں تک کہ ایک ضرب عمر ابن عبدود کی جو اس نے ماری تو امیر المومنین کے سر کی طرف آ رہی تھی,
امیر المومنین نے ڈھال سے اس ضرب کو روکا، ڈھال کٹ گئی، امامہ کٹ گیا اور امیر المومنین کی پیشانی پہ ضرب پڑی، اور اس کے بعد جب امیر المومنین نے اس پر حملہ کیا تو وہ زمین پہ گرا، اور وہ پورا ماجرا جو جنگ خندق کا پیش آیا، وہ سارا ماجرا پیش آنے کے بعد جب امیر المومنین جنگ خندق سے واپس آئے رسول اللہ کے پاس، تو رسول اللہ نے خود اپنے قریب اپنے سامنے امیر المومنین کو بٹھایا اور بٹھا کر امیر المومنین کے سر کے زخم کو صاف کرنا شروع کر دیا، خود اپنے ہاتھوں سے امیر المومنین کے زخم کو، خون بہہ رہا تھا، خون چہرے پر تھا، خون داڑھی سے زمین میں گر رہا تھا، رسول اللہ نے اپنے ہاتھ سے امیر المومنین کے سر کے زخم کو صاف کرنا شروع کیا، اپنے ہاتھ سے سر میں پٹی باندھی، جب پٹی باندھ چکے اور امیر المومنین کا سر جھکا ہوا تھا، اب جو امیر المومنین نے سر کو اٹھایا تو دیکھا کہ رسول اللہ کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہ رہے ہیں، رسول اللہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، رسول اللہ سے پھر امیر المومنین نے سوال کیا، اے رسول اللہ آپ کیوں گریا کر رہے ہیں؟ وہاں پر رسول اللہ نے یہ جملہ فرمایا، اینما اکون حینما خذ بتھا بھی من ھذا، اس وقت میں کہاں ہوں گا جب تمہارے اس سر کے خون سے تمہاری داڑھی رنگین ہو رہی ہوگی، اے علی آج میں موجود ہوں جو تمہارے زخم کو صاف کر رہا ہوں، لیکن اس وقت میں نہ ہوں گا، اس وقت زہرا نہ ہوں گی، اس وقت زینب و ام کلثوم ہوں گی، حسن و حسین ہوں گے، اس وقت کا زخم اتنا کاری ہوگا کہ پھر امیر المومنین کا سر نہ اٹھ پائے گا، آواز بلند ہوگی، واللہ لقد تحطمت ارکان الہدى قتل ابن عم المصطفیٰ قتل علی المرتضیٰ، انا للہ و انا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد لا حول ولا